السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله किसी ताखिर के ब्रदर इमरान को दावत दूंगा कि वह आए और अपना उन्वान अल्लाह से मुलाकात की चंद घड़ियों पर हम सबको मुखातिब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिही व असहाबिही अजमाइन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد میں اس مسجد کے خادم بلکہ بانی خادم शकील भाई का मेरे तमाम मस्जिद में मौजूद बुज़ुर्गों का मेरे तमाम मुसल्लियाने मस्जिद भाइयों और मेरी प्रदानशीन बहनों का मैं इस्लामी तरीक़े से इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, यानी कि अल्लाह सुभान व तआला की आप सब पर सलामती हो, आप सब पर अल्लाह सुभान व तआला की रहमतें हों और आप सब पर अल्लाह सुबहान तआला की बरकतें हों। जैसा कि शकील भाई ने अभी तारुफ में बताया कि माशाल्लाह इस मस्जिद से मेरा ताल्लुक़ उस वक्त से है अल्हम्दुलिल्लाह जिस वक्त ये मस्जिद माशाल्लाह शकील भाई अपनी काफ़ी मेहनत जस्तजू और काफ़ी मुश्किलात का सामना करते हुए इसको आबाद कराने की कोशिश कर रहे थे और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके ज़रिए से बहुत बड़ी इस मस्जिद को आबाद कराने की खिदमत ले ली। अल्लाह सुबहान व तआला शकील भाई की तमाम मेहनतों को कबूल फरमाए, अल्लाह सुबहान व तआला उनके अहल व अयाल को और उनको बेहतरीन बरकतों से नवाजे इस दुनिया और आखिरत की इंशाल्लाह। और साथ में शकील भाई जो आप लोगों का तारुफ दे रहे थे कि ज़ईफ़ कम और नौजवान ज़्यादा है, तो माशाल्लाह उसमें एक और तारुफ में इस मस्जिद के अंदर मौजूद लोगों के लिए मैं इजाफा करता चलूँ, सामईन में नौजवान ज़्यादा हैं और बोलने वाले जवान हैं, तो बूढ़े कोई भी नहीं है इसका मतलब माशाल्लाह। अल्लाह सुबहान व तआला का बहुत एहसान और फजल करम है माशाल्लाह कि हम अल्लाह के घर से जुड़े हुए हैं। कायनात में हम सब जैसा कि अल्लाह सुबहान व तआला ने
قرآن کریم میں فرمایا سورہ زمر میں کہ جب سور پھونکا جائے گا ہر چیز فنا کر دی جائے گی سوائے اس کے جسے اللہ باقی رکھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو چیزیں باقی رہنے والی ہیں ان میں تو اللہ ہی جانے کیا کیا بچی ہوئی رہیں گی, لیکن جس پر یقین ہے اس کو کچھ نہیں ہوگا, وہ اللہ کے گھر مساجد ہے ماشاءاللہ. اللہ کرے کہ جب قیامت کا سور پھونکا جائے, اگر ہماری زندگیوں میں وہ وقت آنے والا ہے, تو اللہ کرے کہ ہم اس وقت اللہ کے گھر مسجدوں میں موجود ہوں انشاءاللہ, تاکہ قیامت کی ہولناکیوں سے ہم سب بچا لیے جائیں ماشاءاللہ. آج کا میرا جو عنوان ہے اللہ سے ملاقات کی چند گھڑیاں, دراصل ماشاءاللہ یوں سمجھیے کہ یہ اگلے سال کے میرے رمضان کے بڑے پروگرام کا ریہرسل ہے. آج انشاءاللہ اگلے سال میں اسی عنوان کے اوپر میرا بڑا رمضان کا جو ہم 27ویں تاخرات کو پروگرام کرتے ہیں ہر رمضان میں ماشاءاللہ, اس کا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ نے اگر پھر سے موقع فراہم کیا تو یہی میرا گاندھی بھون کا بڑا عنوان رہے گا. اور شکیل بھائی کے ساتھ ساتھ آپ سب کو ماشاءاللہ میں تہے دل سے گاندھی بھون کے پروگرام میں 5 اگست 2013 پیر کے دن رات کا جو پروگرام ہے اس میں مدعو کرنا چاہوں گا انشاءاللہ. اور اس کا عنوان ایک سنجیدہ عنوان ہے, مجھے یقین ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی میری زبان سے وہ بات کہنے لگائے گا جس پر اللہ راضی ہو جائے گا اور جس کی تصدیق اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور جس کو صحابہ نے سمجھا اور بیان کیا انشاءاللہ. میرا عنوان ہے پیر کے گاندھی بھون کے پروگرام کا, جس میں مرد و خواتین دونوں شامل ہو سکتے ہیں, کوئی ٹکٹ نہیں ہے, کوئی خرچہ نہیں ہے ماشاءاللہ, آپ لوگ شرکت ضرور کریں انشاءاللہ. اور یہ ایک سنجیدہ عنوان ہے, مسلمان اسلام سے باہر ناممکن یا ممکن. اس عنوان میں آپ لوگ ضرور شرکت کیجئے, پھر ایک بار دہرا رہا ہوں, مسلمان اسلام سے باہر ناممکن یا ممکن انشاءاللہ. اور آج اس رات کا جو عنوان ہے ماشاءاللہ وہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی سے ملاقات کی چند گھڑیاں انشاءاللہ. یہ تاخرات ہے اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح فرمایا کہ قرآن مجید کو اللہ نے تاخراتوں میں نازل فرمایا, یعنی کہ تاخرات میں نازل فرمایا, اور تاخ عربی میں جو لفظ آتا ہے تاخرات, جب ہم کہتے ہیں تاخ عربی میں کہتے ہیں میتھمیٹکس کے کوئی بھی اس نمبر کو یا فگر کو, کوئی ایسا نمبر جو 2 کے ضرب سے ضرب نہ کھائے, مثلا 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, ایسے تمام نمبرات جو 2 سے ضرب نہیں کیے جاتے اس کو تاخ کہتے ہیں عربی میں. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اللہ نے رمضان میں جو قرآن مجید کا نزول کیا وہ آخری دہے کی تاخ راتوں میں سے کوئی ایک تاخ رات تھی. تب آخری دہا, دہا کہتے ہیں 10 دن کو, 20واں روزہ ختم ہوا, 21ویں روز سے لے کر آخری 10 دن جو آئیں گے ان 10 دنوں کی تاخ راتیں, یعنی 21ویں رات, 23ویں رات, 25ویں رات, 27ویں رات, 29ویں رات. اور اسلامی اعتبار سے تاریخ کی جو شروعات ہوتی ہے وہ دن سے نہیں رات سے ہوتی ہے. چاند رات جیسے ہی ہوئی رمضان کے لیے آپ نے فوراً تراوی شروع کی, پہلے تراوی پڑھی بعد میں روزہ رکھا. تو تاخ رات بھی کیا ہوگی, 21ویں رات کا مطلب یہ ہوگا کہ 21ویں رات پہلے آئے گی, 21واں روزہ اس کے دوسرے دن رکھا جائے گا. 21, 23, 25, 27, 29 ان 5 راتوں میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ اس کو ڈھونڈو. اس کی اہمیت کیا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ خدر جو قرآن مجید کا 97 نمبر کا سورہ ہے, جو آپ لوگوں نے کئی بار سنا ہے, میں صرف یاد دہانی کے لیے دہرا رہا ہوں تاکہ میرا جو آج کا عنوان ہے یہ مت سمجھے کہ میں یہ بات عنوان کے باہر کر رہا ہوں. عنوان کو آگے جب میں لے جاؤں گا انشاءاللہ تو آپ لوگوں کو اس عنوان کو سمجھنے میں اور لطف آئے گا اور آپ لوگوں کے اندر ایک دینی جذبہ پیدا ہوگا انشاءاللہ. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوا تو اللہ نے سورۃ الخدر نازل فرمایا. اب خدر کے جو عربی میں معنی ہیں, اسی خدر کے لفظ سے تقدیر ہے. کئی جہلا, ان پڑھ, غافل اور جاہل لوگ جو قرآن کا صحیح علم نہیں رکھتے, وہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ سال تمام کا جو معاملہ انسانوں کے ساتھ ہونے والا ہے وہ اسی قدر کی رات میں اللہ سبحانہ وتعالی فرشتوں کو اعلان کرتے ہیں
कि आने वाले खदर की रात तक ये मेरे जितने कायनात में बंदे हैं इन सब के साथ ये मामला तुमको करना है। तो बाज मुफसरीन की नजर में इसे लैलतुल कदर इसलिए कहा गया क्योंकि इसमें एक साल की तकदीरों का फैसला अल्लाह फरिश्तों के हवाले करता है अपने बंदों के बारे में। इस माने में ये तकदीर से लैलतुल कदर हुई। दूसरा, आप कहते हैं क्या तुम्हें मेरी कदर नहीं है, जैसा खुद अल्लाह ने कहा जब आप आले इमरान सूरह नंबर 3 पढ़ते हैं तो अल्लाह सुबहाना तआला ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, आयत नंबर 102 सूरह आले इमरान की, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह से डरो जिस तरह डरने का हक बनता है। इसी तरह जब आप सूरह हज सूरह नंबर 22 की आयत नंबर 73 पढ़ते हैं अल्लाह ने कहा वमा कदर अल्लाह हक़्क़ा क़द्रिही, इन लोगों ने नहीं की अल्लाह रब्बुल आलमीन की कदर जिस तरह उसकी कदर की जानी चाहिए थी। तो उसी से कदर है। अल्लाह ने कहा कि अगर ये कदर का माना हम लेके किसी की कदर व कीमत, किसी का मुकाम समझना, मर्तबा समझना, तो अगर इस माने में इसको ले लिया जाए तब भी सही, अगर उसको तकदीर के माने में लिया जाए तब भी सही। अल्लाह सुबहान व तआला ने सूरतुल कदर में कहा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल कदर, बेशक हमने इसको, किसको, कुरान मजीद को, हमने इसको नाजिल किया कदर की रात में। इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल कदर, हमने इसको नाजिल किया कदर की रात में। देखिए ये छोटे छोटे जो सूरे हैं इसके आप अल्फाज के माने याद रख लें तो जब आप कुरान की तिलावत करेंगे या नमाज में इमाम साहब पढ़ेंगे तो आपको सुनने में मजा आएगा। अरबी में इन्ना कहते हैं बेशक, बिला शक व शुबा, अनजलना नाजिल किया, इन्ना अनजलनाहु उसको नाजिल किया, हु लग गया तो अनजलना नाजिल किया, अनजलनाहु उसको नाजिल किया, बेशक उसको नाजिल किया, लैला अरबी में लैल कहते हैं रात को, नहार कहते हैं दिन को, नहार के लफ्ज से ही आपकी नहारी है जो आप खाते हैं सुबह के टाइम में, मजाक नहीं कर रहा हूं, सही बोल रहा हूं, सीरियसली कर रहा हूं, उसको नहारी इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसको नहार पेट नहार वक्त पर खाया जाता है सुबह के वक्त। नहार अरबी में कहते हैं सुबह को, लैल कहते हैं रात को। इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने उसको नाजिल किया लैल रात में कदर की, लैलतुल कदर। और फिर अल्लाह ताला अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़े प्यारे अंदाज में सवाल करते हैं वमा अदरा का मा लैलतुल कदर, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप क्या जानो कि लैलतुल कदर क्या चीज है? आप जानते हैं नबी एक कैसी रात है, आपका रब कैसी रात का आपके सामने जिक्र कर रहा है, वमा अदरा का मा लैलतुल कदर, और आप क्या जानो कि ये लैलतुल कदर क्या है, और अल्लाह ताला खुद लैलतुल कदर की कदर बता रहे हैं लैलतुल कदर खैरुम मिन अल्फ शहर, ये वो रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। 1000 महीने, एक साल में कितने महीने होते, 12, अगर आप 1000 महीनों को जर्ब करेंगे 12 से या डिवाइड करेंगे तो आपकी और मेरी जिंदगी के या इंसान की जिंदगी के 83 साल और 4 महीने होंगे। लैलतुल कदरी खैरुम मिन अल्फी शहर, ये जो कदर की रात है बेहतर है 83 साल और 4 महीने से, किस हिसाब से बेहतर है? लैलतुल कदरी खैरुम मिन अल्फी शहर, ये बेहतर है लैलतुल कदरी खैरुम मिन अल्फी शहर, ये जो कदर की रात है तुम्हारे 83 साल और 4 महीने से बेहतर है, यानी 1000 महीनों से बेहतर है। अल्लाह अकबर, आप लोगों को अगर इसकी फजीलत बताऊंगा तो आप अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत करने लग जाएंगे, और ताक रातों में आप लोग कोशिश करेंगे कि अपने घर में माँ बाप से भी बात ना करें बल्कि सिर्फ और सिर्फ कुछ अल्लाह का जिक्र करें। जानते हैं क्यों? मुफस्सिरीन कुरान इसके बारे में कहते हैं जब अल्लाह ने कहा लैलतुल कदरी खैरुम मिन अल्फी शहर का माना यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि अगर ये रात में कोई मुसलमान इबादत करता है अल्लाह की तो उसकी वो इबादत का अजर अल्लाह क़यामत में उसको इस तरह देगा गोया वो 83 साल 4 महीने अल्लाह की इबादत कर रहा था। 83 साल 4 महीने अगर मैं 2 रकात नफिल पढ़ा तो मुझे कितना अजर है वो 2 रकात नफिल का?
गोया 83 साल 4 महीने में नफिल पढ़ा। लेकिन मुफस्सिरीन कहते हैं कि अल्लाह जब अदर की बात कर रहा है तो अल्लाह ने इंसान के 24 घंटों के जरूरियात के हिसाब से बात नहीं की। अल्लाह ने यह नहीं कहा कि ए इंसान तू जब जिंदा था दिन के वक्त 12 घंटे जागता था, 4 घंटे घर में था और बाकी के 8 घंटे तू सोता था, तो लिहाजा मैं सोने का टाइम इसमें माइनस करके बाकी के टाइम के लिए तुझे अजर दूंगा। मुफस्सिरीन कहते हैं अगर किसी बंदे ने कहा अल्लाह, कयामत के दिन अगर लैलतुल कदर थी जिस वक्त उसने अल्लाह कहा, अल्लाह कयामत में उस बंदे को या अपनी उस बंदी को 83 साल 4 महीने सांस लेने की गुंजाइश के बगैर अल्लाह कहने का अजर देगा। अगर किसी ने बिस्मिल्लाह कहा तो अल्लाह की नजर में अल्लाह ने क्या कहा 1000 साल से बेहतर, अल्लाह उसमें इस तरह अजर देगा कि बंदा कभी सांस लेने की भी गुंजाइश नहीं बना उसमें। अल्लाह तो वहाब है। वहाब के माने क्या है? आले इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 8, रब्बना ऐ हमारे रब, ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना, ऐ हमारे रब हमारे इन दिलों को जब तूने हिदायत दे दी तो अब हिदायत के बाद गुमराही की तरफ मत मोड़ दे से। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना वहब लना, तू हमारा वहाब है, वहब लना मिन लदुनका रहमा, ए हमारे रब तू वहाब है। अल वहाब अल्लाह की सिफत का माना है ऐसी जाते मुबारक जो तुमको खूब नेमतें देती है और उसका हिसाब भी नहीं लेती तुमसे, उसका हिसाब नहीं लेती, उसका बदला नहीं मांगती, मोहब्बत में देते ही चले जाती है। आपकी हर सांस उसकी नेमत है। एक सांस रुक जाए तो आज की पूरी मेडिकल साइंस आपको वेंटिलेटर पर लगाकर भी बेबस है। एक सांस इधर की उधर कायनात आपकी खत्म। इधर से कितनी सांसें ली आप जिंदगी में? अगर ये रब कहता कि हर सांस के बदले 1 रुपया खैरात कर, अगर ये रब कहता कि एक सांस के बदले तू मेरे पास 1 रोटी खैरात कर मेरे गरीब को, या 1 रकत नफिल पढ़ 1 सांस के बदले, ऐसी नेमतें देने वाला जो तुमसे उसका हिसाब भी नहीं मांगता, वहाब है वो। ऐसी रब की हमारी जात है ये। अब अल्लाह सुबहाना तआला, ये जो वहाब की सिफत है अल्लाह तआला की, अल्लाह तआला कहते हैं कि कदर की रात में जब मैं मेरा बंदा कुछ भी कहता है इबादत के लिए मेरे जिक्र में, उसको इतना अजर दूंगा कि गोया वो सांस लेने की उतनी फुर्सत भी नहीं मिली, इतना अजर देने के लिए तैयार है। और इसकी खूबी क्या है? इतनी अजीम रात तो आप कभी गौर करेंगे तो पता चलेगा माशाल्लाह। ये जो कुरान मजीद आप लोग तिलावत करते हैं पूरे रमजान में, ये ऐसी अजीम अल्लाह की तरफ से नेमत है, ऐसी नेमत है कि जो चीज इससे जुड़ गई वो उरूज पे चली गई। आपको मिसाल बताता हूं। अल्लाह के तमाम नाम और सिफात में अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह की सबसे ऊंची और सबसे अजीम सिफत कौन सी है? वो वहाब है, वो कहार है, वो अकबर है, वो जलाल है, वो जब्बार है, वो अजीज है, वो हकीम है, वो करीम है, वो रब है। लेकिन सबसे अजीम कौन सी सिफत है अल्लाह ताला की? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसके रहम की सिफत है। अल्लाह ने क्या कहा? देखिए जो खारी ने तिलावत की, अर रहमान, सिफतों में सबसे ऊंची सिफत का हवाला दिया अल्लाह ने, वास्ता दिया, अर रहमान, जो उसके तमाम सिफात है उसमें सबसे ऊंची सिफत का हवाला दिया, कहा अर रहमान अल्लमल कुरान। रहमान का सबसे बड़ा रहम इंसानियत पर यह है कि तुम्हें कुरान का इल्म दिया। कुरान से बेहतर कोई इल्म है? कोई इल्म नहीं। सबसे ऊंची सिफत से सबसे ऊंचा इल्म जुड़ा दिया गया। खलकल इंसान, लकद खलक नल इंसाना फी, लकद खलक नल इंसाना फी आहसनी तकवीम, हमने इंसान को सबसे अच्छी तरह पैदा किया। अशरफुल मखलूकात कौन है? हम इंसान है। क्या कहा? रहमान सबसे ऊंची सिफत, सबसे ऊंचा इल्म कुरान, सबसे प्यारी मखलूक अल्लाह की इंसान। खलकल इंसान, हमने इस ऊंचे इल्म के लिए सबसे ऊंची मखलूक को पैदा किया, खलकल इंसान।
अल्लामहुल बयान, और उसको क्या सिखाया, क्या नहीं नहीं अल्लामहुल बयान क्या सिखाया, बोलना सिखाया। अरबी में बयान बोलने को नहीं बोलते, बोलने को हदीस बोलते, कलाम बोलते। बयान किसको बोलते, दुनिया की हर मखलूक आपके और मेरी तरह बात करती, झाड़ दूसरे झाड़ से बात करता। साइंस अब कहती है कि एक झाड़ दूसरे झाड़ से बात करता, गम में रहा तो तकलीफ में आया तो दूसरा झाड़ तसल्ली देता उसको। हदीस से साबित है ये, मालूम है आपको क्या हदीस है, जब मस्जिद नबूवी की पुख्ता तामीर हो रही थी तो खजूर का छिलका निकाला गया जिस पर अल्लाह के नबी टेका लेकर इमामत करते, रोने की आवाज आई, अल्लाह के नबी ने 1400 साल पहले कहा था कि झाड़ भी रोते और हंसते, आज साइंस तस्दीक कर दी उसको माशाल्लाह। का मतलब बोलने का अंदाज तो उनको भी, बिल्ली है, बिल्ली आवाज निकालती है, आपके समझ नहीं आती लेकिन दूसरी बिल्ली समझ जाती क्या बोलना चाह रही। कुत्ता रात में भौंकता है, आपके लिए इरिटेशन है, आप चिढ़ जाते हैं लेकिन दूसरा कुत्ता समझ जाता है कि कुछ पैगाम है उसकी तरफ से। कायनात की हर चीज एक दूसरे को बोलती है लेकिन बयान सिर्फ इंसान करता है। मतलब जो चीज आप बोलते हैं उसको समझाने का इल्म अल्लाह ने आपको दिया है, जो और कोई मखलूक को नहीं दिया। अर रहमान अल्लम अल कुरान खलक अल इंसान अल्लमहुल बयान फइन्ना खैरल हदीसी, क्या कहा अल्लाह के नबी ने, हर जुमा यही हदीस पढ़ी जाती है, फइन्ना खैरल हदीसी। उम्मत को नसीहत की अल्लाह के नबी ने कि देखो रहमान जो सबसे ऊंची सिफत का हवाला दे रहा है, उसने तुमको सबसे प्यारा इल्म कुरान का दिया, तुमको पैदा किया इंसान बनाकर इस इल्म के लिए, और इस इल्म को दूसरों को समझाने के लिए बयान की ताकत दी जो कायनात में किसी और मखलूक को नहीं दी गई। तो लिहाजा है मेरे उम्मतियों, फाइन्ना बस बेशक खैरल हदीस, अरबी में हदीस असल में कहते हैं बातचीत को, लेकिन चूंकि हम अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातचीत के लिए हदीस का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो हम मुसलमानों ने उस लफ्ज को हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहतराम के लिए मखसूस कर दिया कि अगर हदीस का लफ्ज आएगा तो हम सिर्फ नबी की बात मानेंगे उसको। लेकिन अरबी में हदीस किसको कहते हैं, आम बातचीत को कहते हैं। अल्लाह के नबी हमको नसीहत क्या कर रहे हैं, फाइन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह, अगर कोई भी बात तुम्हारे आपस में करने के लिए सबसे अच्छी बात है तो ना तुम्हारे बाप की बात है, ना तुम्हारे अम्मा की बात है, ना तुम्हारे बहन और भाई की बात है, ना तुम्हारे हुकूमतों की बात है, ना तुम्हारे पढ़ाई की तुम्हारे नौकरी की बात है, ना तुम्हारे पड़ोसियों की बात है, ना तुम्हारे खानदान और कबीले और तुम्हारे अपने इलाके की बात है, सबसे अच्छी अगर कोई बात है तो अल्लाह की किताब है। आज हम कितना वक्त इसके बारे में बात करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत हर जुमा हम सुनते हैं लेकिन हमारे दिलों पर खुफल पड़ चुके हैं। कुरान कह रहा है कि है इंसान तुझे बोलने की समझाने की जो सलाहियत दी गई है उसका मकसद है मेरे कुरान के इल्म को लोगों तक पहुंचाओ। आज इससे महरूम हो गए हम लोग, तो जब आप इससे महरूम हो गए नतीजा क्या निकला, हम सब अल्लाह को तो मानते हैं, उस अल्लाह को मानते हैं जिसके बारे में हमने नहीं पढ़ा, हमने सुना किसी से। हम ऐसे अल्लाह की इबादत करते हैं जिस अल्लाह के बारे में बयान में सुना लेकिन कुरान पढ़ा समझना नहीं चाहा इस कुरान से कि वो अल्लाह कैसा है हमारा। जब आप अल्लाह ही को नहीं पहचानते तो अल्लाह के दीन से मोहब्बत कैसे करेंगे, अल्लाह से कैसे मोहब्बत होगी, अल्लाह के नबी से मोहब्बत कैसे होगी। आप भी मोहब्बत का दावा, आज 130 करोड़ दुनिया में मुसलमान है, कितने दुनिया में 130 करोड़ मुसलमान, इनके मुकाबले में यहूदी कितने हैं, 1 करोड़ 30 लाख, अल्लाह अकबर, 130 करोड़ मुसलमानों के मुकाबले में 1 करोड़ 30 लाख नहीं 40 लाख है, 1 करोड़ 40 लाख यहूदी। रोज सूरह फातिहा, बगैर सूरह फातिहा के नमाज होती, गैरिल मगदूबी अलैहिम, ऐ अल्लाह मुझे उनमें ना कर जिस पर तेरा गजब हुआ की तफसीर की जा रही है, वो जो बनी इसराइल की कौम थी मूसा अलैहि सलाम की, जब उसने अल्लाह की नाफरमानियां शुरू कर दी तो अल्लाह ने उस पर गजब किया। सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं, किया ना, तो आप सूरह फातिहा में दुआ क्या मांगे, ऐ मेरे रब जिस पर तूने गजब किया मुझे उन लोगों में ना कर, तो अल्लाह ताला ने जब आपकी रोज सूरह फातिहा की दुआ सुनी नतीजा क्या निकला,
एक करोड़ तीस से चालीस लाख यहूदी 130 करोड़ मुसलमानों पर भारी है। क्यों? क्योंकि मुसलमान अल्लाह को, कुरान को और नबी को खुद से पढ़कर नहीं जानता, सुना। अल्लाह ऐसा है कते, कुरान में ऐसा है कते, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा बोले कते, ये हदीस है कते। खुद क्या करा? पढ़ा भाई, कुरान पढ़ा। रमजान में कितने कुरान पढ़े? एक पढ़ा, दो पढ़ा, चार पढ़ा, पांच पढ़ा। भैंस की पीठ पे पानी डाले तो भैंस को सर्दी हुई कभी? हुई। पत्थर पे पानी डाले तो कभी पत्थर में से पौधे उगे? अल्लाह ये सीना हमारा पत्थरों की तरह कर दिया। कुरान जैसी किताब पढ़ने के बावजूद सीनों पर फर्क नहीं पड़ रहा हमारे आज। क्यों? क्योंकि कुरान हम समझना ही नहीं चाह रहे आज। जब इस कुरान को नहीं समझेंगे तो ये कुरान वो किताब है जिसने तुमको अल्लाह कौन है बताया, जिसने मनवाया कि मेरे रसूल है, मानो इस रसूल को। इस किताब को ही नहीं पढ़ते। तो जब अल्लाह ही नहीं पहचानते, जब अल्लाह के नबी का सही तारुफ नहीं है, जिस किताब से आना चाहिए उससे आपके पास तारुफ नहीं है। आज मुसलमानों से पूछा गया, भाई मैं इस्लाम के बारे में, कुरान हदीस के बारे में सीखना चाह रहा हूं, आप कोई किताब बोलिए मेरे को। अरे शेख वो मौलाना की किताब ले लीजिए, वो फुला इमाम साहब की किताब ले लीजिए, फुला आलिम साहब की किताब ले लीजिए, वो फुला शेख की किताब ले लीजिए। अल्लाह के नबी कह रहे हैं, अरे कंबख्त तो पूरे कचरे का डब्बा है। फाइन्ना करल हदीस किताबुल्लाह, इससे अच्छी कोई किताब हो ही नहीं सकती। सीरतुन नबी पे और रही कल मख्तूम, मैं कहता हूं अल्लाह की कसम उसकी कोई औकात नहीं है। इससे प्यारी कोई सीरत नबी की कोई बयान कर ही नहीं सकता। अल्लाह से बढ़कर कोई नबी की सीरत बयान कर सकता? अरे पहले अल्लाह नबी के बारे में क्या बोल रहा है इस किताब से पढ़ो, पहले अल्लाह कौन है इस किताब से पढ़ो, अल्लाह तुमको मुसलमान क्यों कहता है इस किताब से पढ़ो। आज हम सब इस किताब से दूर हो गए। वो मुअज्जिज थे जमाने में मुसलमान होकर, क्या कहते हैं अल्लामा इकबाल, वो मुअज्जिज थे जमाने में मुसलमान होकर, तुम खार हुए हो तारीख कुरान होकर। तुम लोग कुरान को छोड़ दिया, अल्लाह ने जलील खार करके रख दिया। आज जब तक आप लोग ये कुरान नहीं पढ़ेंगे तो ना अल्लाह का सही तारुफ कभी समझ में आएगा, ना आपको अल्लाह ताला के जो नेमतें समझ में आएंगी, ना आपको अपनी जिंदगी का मकसद समझ में आएगा, ना आपको यह समझ में आएगा कि यह कुरान आपसे क्या चाहती है और आपको इस कुरान को लेकर दुनिया में क्या करना है। मेरी दो जुमलों को गौर से सुन लो। कुरान सिर्फ आपसे कुछ भी नहीं चाहती, कुरान आपसे चाहती है कि आप इसको लेकर दुनिया में कुछ करें। जब तक ये बात आप कुरान नहीं खोलेंगे, अल्लाह की कसम, करोड़ों इमरानों को सुन लो, करोड़ों और मौलवियों को सुन लो, एक पैसे का फर्क पड़ने वाला नहीं। आप लोग इतने सब मोहब्बत से जमा हैं, अल्लाह ने शायद मेरी जुबान में कुछ तासीर दी, आप लोगों की बेपनाह मोहब्बत है, आप लोग इज्जत देते हैं, मुझे फख्र होता है कि अल्लाह अकबर मेरे प्यारे प्यारे मुसलमान भाई बहने मुझे इज्जत देते हैं, मेरे लिए जमा होते हैं, मैं खुशी से आकर बयान करता हूं, आप लोग खुशी से मेरी गुफ्तगू सुनते हैं, मुझसे बेहतर बोलने वाले हैं माशाल्लाह। आप लोग शकील भाई को सुनते हैं, आप लोग बड़े बड़े उलेमाए दीन को सुनते हैं, हर एक की तकरीर आप लोगों को सुनने के बाद, कई ऐसे मुखरीर होते हैं जिसकी तकरीर आपको जिंदगी में हिला कर रखती है, सही है कि नहीं है? अरे मेरे भाई, अल्लाह की तकरीर है, कभी इसको भी तो सुनने का मौका दो खुद को। अल्लाह को तुम्हें तकरीर सुनाने का मौका दो यार, इसे खोलो, अल्लाह तकरीर कर रहा है तुम्हारे लिए, अल्लाह तुमको बयान कर रहा है। मेरी औकात क्या है अल्लाह के किताब के सामने, अल्लाह की तकरीर के सामने इमरान की कोई हैसियत है? लेकिन आप लोग आज तक अल्लाह की तकरीर सुनना ही नहीं चाहते। अल्लाह की तकरीर में आवाज नहीं होती, हम पूरी आवाज निकालकर आपके अंदर वो जान पैदा नहीं कर सकते जो बगैर आवाज के ये आपको हिला कर रख देगी। आप माजूर भी हैं तो इसको पढ़ने के बाद दौड़ने वाले बन जाएंगे इंशाल्लाह। हम इससे दूरी अख्तियार कर लिए तो अल्लाह कहां से समझ में आएगा आज हमारे को? आज कई हमारे औकात हम गैर जरूरी बकवास में निकालते हैं। आज हमारे पास महफिलों और मस्जिदों में बातें होती हैं तो कौन सी बातें होती हैं? भाई उनकी मस्जिद में ये हुआ, फुला मौलाना ये करे, फुला शेख साहब ये करे, ये जमात वाले ये बोले, वो जमात वाले ये बोले, हमारी जमात में ये होता, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं फाइन ना खैर अल हदीसी किताबुल्लाह। ऐ मेरे उम्मतियों, तुम लोग कोई चीज पर तवज्जो मत दो, अपना वक्त मत लगाओ, मुंह खोलो बात करने के लिए तो सिर्फ इस पर बात करो, इसके अलावा कोई चीज काबिले जिक्र है ही नहीं कायनात में। ये अल्लाह ताला का जिक्र है जो तुमको अल्लाह को याद दिलाता है, उस अल्लाह को याद दिलाता है
जिस अल्लाह के लिए तुम सारी जिंदगी इबादत करना चाहते हो, उस अल्लाह को यह किताब याद दिलाती है जिससे तुम मिलना चाहते हो कयामत के दिन जाकर। लेकिन उस अल्लाह को जानते ही कहां हो? मेरे बाप के बारे में या आपके बाप के बारे में खाली आप सुनते रहे, मेरा बाबा ऐसा है कते, मेरा बाबा ऐसा है कते, मेरा बाबा ऐसा है कते, और बाबा को खुद मिल लिए, बाबा को खुद देख लिए, तो ज्यादा असर कह में होता? हाँ, सब चीजों में अक्ल है, यहां क्यों हम लोग महरूम हो गए? अरे मेरे भाई, अल्लाह के बारे में उन्होंने बोले कहते नहीं, खुद खुद किताब खोलो, खुद देखो अल्लाह का कलाम अल्लाह के बारे में क्या कहता है। इंशाल्लाह करेंगे ना। अब अहद अपने दिलों में ये करो आप लोग कि रोज एक ही आयत से ही तर्जुमे से, सिर्फ एक आयत अल्लाह की तर्जुमे से आज खोले। अर रहमान एक ही आयत है, अर रहमान। अरे भाई मैं एक आगे पढ़ता हूं, मत पढ़ो आगे, आज का होमवर्क खत्म, बंद करो, रख दो उसको, सिर्फ एक आयत। दूसरे दिन खोलो अल्लामल कुरान, एक आयत हो गई। अरे नहीं छोटी है ना, और एक एक पढ़ता हूं, नहीं एक ही करो, होमवर्क करो, रख दो, कुरान से जुड़ो तो सही। अरे ये चीज, ये ऐसी चीज है कि मैं आपको बताते जाता हूं इसकी कैसे मोजेजात है। देखो रहमान सबसे ऊंची सिफत, ये तो समझ में आ गई बात। सबसे ऊंचा इल्म कौन सा है? सबसे ऊंची मखलूक कौन सी है अल्लाह की नजर में? इंसान को सबसे प्यारी सलाहियत अल्लाह ताला क्या सिखाए? कुरान से जुड़ गए पूरी चीजें, माशाल्लाह। कुरान किस पर नाजिल हुई? मेराज किसको नसीब हुई? पूरे अंबिया की इमामत मस्जिद इसरा में किसने की? मस्जिद अक्सा में इमामुल अंबिया किसको बोलते हैं? मोहम्मद असलम के पहले कोई नबी कायनात के लिए नबी बनाए गए? कयामत के दिन शफातुल उज़्मा किसकी होगी? इंशाल्लाह मुकामे महमूद किसको मिलेगा? सबसे पहला हिसाब किसकी उम्मत का होगा? अल्लाह के नबी जुड़ गए ना इस कुरान से, देखिए अजमत। अल्लाह ताला की इस कुरान से नबी जुड़े, नबी की अजमत पहुंचा दी गई हर जगह। वरफाना लका ज़िक्रक, ऐ हमारे नबी, ये आपकी उम्मत के कमबख्ते आपकी मुकाम को समझे या ना समझे, आपकी इज्जत करे या ना करे, ये दुनिया के बदबख्त इंसान चाहे आपको रसूल माने या ना माने, आपका रब आपके जिक्र को बुलंद कर चुका है। अल्लाह की कसम है आपका जिक्र कभी अब नीचा आने वाला ही नहीं, क्योंकि आप इस कुरान से जुड़े हुए हैं। अच्छा, इस कुरान को कौन सी उम्मत मानती है? मुसलमान मानते हैं कि यहूदी मानते हैं कि ईसाई मानते हैं कि कोई और मानता है? कौन मानता है इसको? अल्लाह ने आले इमरान की आयत नंबर 110 में क्या कहा? कुन तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम दुनिया की सबसे बेहतरीन उम्मत हो जो इंसानों के लिए निकाली गई। उम्मत जुड़ी कुरान से, सबसे बेहतरीन बना दी गई। समझ में आया? 12 महीने मुहर्रम सफर रबीउल अव्वल रबीउस सानी जमादिउल अव्वल जमादिउस सानी रजब शाबान शव्वाल रमजान ज़िलहज ज़िलहज या रमजान शव्वाल ज़िलहज ज़िलहज, पूरे महीनों में रमजान का महीना है। शाहरू रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, ये रमजान वो महीना है जिसमें हमने इस कुरान को, इससे ज्यादा रहमतों और बरकतों वाला कोई महीना है सिवाय इस महीने के कोई महीना है जिसमें दोजख को बंद किया जाता है? नहीं है ना। जो महीना कुरान से जुड़ा अजमत वाला हो गया। रमजान के महीने के 29 या 30 दिन रहेंगे, वो 29-30 दिन में कुरान नाजिल सबसे पहले कब हुई? इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, ऐ नबी पूरे महीने की तो रहमतें हमारी है ही है, लेकिन अगर मैं इस रात में किसी बंदे को पाऊं जिस रात में पहली बार कुरान नाजिल हुई इबादत करते हुए, तो उसके लिए तो 83 साल 4 महीने की मेरे तरफ से उजरत ले लेने को कह। समझ में आया? कुरान से जुड़ते ही अजमत बढ़ गई। तो जुड़ेंगे ना इस कुरान से? कोई किताब आप दुनिया की इस्लाम पर पढ़ना चाहते हैं सब बाद में, सबसे पहले इस्लाम किससे सीखेंगे? अल्लाह सिखा रहा, सो इस्लाम नहीं सीखे बाकी के बंदों से सीखते। समझे कि नहीं समझे? दरसे कुरान होता ना, दरसे कुरान। अरे भाई आपके घरों में दरसे कुरान की महफिलें शुरू कराओ ना, छोटी छोटी महफिलें शुरू कराओ, 5 लोग 10 लोग घर वाले ही बैठो, हफ्ते में एक बार बैठो।
आलिम आपके पास बयान करने नहीं आते तो आप किसी आलिम का बयान सुनकर उतना ही बयान करो जितना बिल्कुल पक्का आपने सीख लिया है। 10 मिनट निकालो, 15 मिनट निकालो। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, हमारी बहनें खासतौर पर इसको तवज्जो से सुने, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जब कुरान नाजिल हो रहा था तो हमारे सहाबा अकराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन इस कुरान को बड़े ही दिल से समझ चुके थे किसकी अजमत और अहमियत क्या है, और हमारे सहाबियात भी समझ चुके थे किसकी अजमत और अहमियत क्या है। सहाबा और सहाबियात दोनों को यह बात समझ में आ गई थी कि ये जो रसूल है, ये रसूल हमारे अपने जान से ज्यादा हमको प्यारा है, क्योंकि हमको अल्लाह का कुरान सिखाता है, क्योंकि हमको अल्लाह के कुरान की तरफ दावत देकर ये हमारा रसूल बुलाता है। इससे प्यारा कायनात में कोई नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि जो अल्लाह के कुरान की तरफ बुलाए उससे प्यारा कायनात में कोई हो ही नहीं सकता। और फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर कौन होगा कुरान की तरफ बुलाने वाला। सहाबा को बातें समझ में आ गई। सहाबा दिन तमाम मेहनतें करते, मशक्कतें करते, कुरान लोगों में पहुंचाते, खुद के कारोबार और तिजारत करते, खुद के अपने पढ़ाई के मामलात करते, जिस तरह आज कई नौजवान यहां मौजूद हैं, स्कूल्स और कॉलेजेस को जाते होंगे, सहाबा भी जाते और घर को लौट कर आते। सहाबियात हमारे माशाल्लाह मिसालें हैं उनकी फरमाबरदारी की। एक वाकये में आता है कि एक सहाबिया को उनके शौहर ने कहा, सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि देखो मैं घर से कुछ दूर जा रहा हूं, सफर पर जा रहा हूं, जब तक ना लौटूं तुम घर के बाहर मत निकलो। सहाबी लौट के आते हैं तो पता चला सहाबिया से कि मैं मायके जाना चाहती हूं पुरसा देने के लिए। कहा पुरसा किसका? कहा मेरे वालिद का इंतकाल हो गया। कहा तो फिर क्यों नहीं गई? कहा आपने मुझे इजाजत नहीं दी थी जाने की। कहा कि मेरे रसूल ने आपकी इताअत मुझ पर फर्ज की है, मेरा बाप मरे मां मरे लेकिन मेरी जन्नत आपकी इताअत में। पता चला कि मेरा भाई मर गया, मैं नहीं गई, क्या अब जाऊं? कहा अल्लाह की बंदी, मैंने इस माने में थोड़ी कहा था तुझसे, लेकिन इताअत का जज्बा यह था सहाबियात का कि अल्लाह के नबी ने कहा कि ए सहाबियात, ए मुसलमान औरतों, ए मुसलमान औरतों याद रखो, तुम में से कोई अगर तुम्हारे शौहर को नाहक तकलीफ देगा, हक वाली तकलीफ नहीं, कमबख्ता खिला के पिला के नहीं पाला पोसा, मर्दूद दहेज लाओ बोला, तो ऐसे मर्दूद को तकलीफ ही देना जिंदगी भर, इसको छोड़ना नहीं। लेकिन कोई अगर मेहनत कर रहा, मशक्कत कर रहा, कोशिश कर रहा कि अपने बीवियों को अच्छा पाल पोस कर रखे, उनको अच्छे से अच्छा खिलाए पिलाए और उनको उड़ाए, लेकिन अब बीवी की जिद लग गई कि देखो मुझे ये चाहिए वो चाहिए जो उसके इस्तेदात के बाहर है, जब वो नहीं करता तो नाशुक्रे पने पे उतर जाती। ऐसी जो बीवियां हैं इनके लिए अल्लाह के नबी ने कहा कि जब तुम अपने शोहरों को सताती हो तो जन्नत की हूरें तुम पर लानत करती हैं। तो उनकी अगर लानत तुम्हारे ऊपर हुई तो अल्लाह भी उनकी दुआएं कबूल कर लेता। और ये जो सहाबियात थे हमारे माशाल्लाह, ये जो बहनों को कह रहा हूं मैं, आप लोगों को गिराने नहीं कह रहा हूं, कई बार ऐसा होता है कि हमारे भाई भी सहाबा की तरह सीरत वाले नहीं होते, लेकिन अपनी बीवियों से सहाबियात के अमल एक्सपेक्ट करते, बीवियों को बोलते तू उम्महातुल मोमिनीन के जैसी बन जा, तो हमारी माएं और बहनें भी बोल रहे हैं ठीक है तुम भी तो नजारा नबी की सीरत में उतरो, तुम नबी की सीरत में उतरो ताकि मैं उम्महातुल मोमिनीन की सीरत में उतरूं। वन वे ट्रैफिक नहीं है इस्लाम में, तुम वैसे हो जाओ मैं ऐसी हो जाऊंगी, खाली तुम हो जाओ मैं जैसा क्या वैसा रहूंगा, ये चलने वाला नहीं है। तो मेरी बातों का गलत मतलब नहीं निकालना कि वन साइडेड नहीं बोलना चाह रहा हूं, लेकिन बहनों को एक अजीम नसीहत करना चाह रहा हूं साथ में। जब ये सहाबा घरों को लौटते, अपने लौटने के बाद आज हमारे घरों को जब शोहर आता कारोबार करके, तो अक्सर बीवियों के मुतालबे होते, भाई आज कितना पैसा आया, बच्चे की स्कूल की फीस देना है, घर का मसला है, ये 50,000 किस्म के मुतालबात, जायज मुतालबात, इसमें कोई चीज हो सकता है कि कई बार नाजायज कोई चीज ही ना हो, भाई घर का खर्चा चलना है, राशन पानी का मसला है, इसके कुछ पैसे लाए कि ना लाए, तो बिल्कुल जायज है पूरी चीजें। लेकिन हमारे सहाबियात आप जानती हैं मेरी बहनें क्या करते, सहाबी घर आता तो सहाबी को पूछते आज ये कुरान कितने गैर मुसलमानों को बता कर आए, ये कमाई आखिरत की कितनी कमा कर आए, दुनिया की कमाई तो तुम लाओ या ना लाओ अल्लाह कंसे मुकद्दर ते है, इसके बारे में बताओ मेरे शोहर कि कितनों को यह कुरान पहुंचा है बाहर, आज जितनों से मिले थे
पहुंचाए कि भी नहीं पहुंचाए, नहीं पहुंचाए तो खुला तलाक तेरी जरूरत नहीं है कमबख्त। मैं ऐसे किसी मोमिन को करूंगी जो अल्लाह की किताब दूसरों तक पहुंचाता, खुद अमल करता और सारी जिंदगी सबको बदल देता। आज वो बहने कहां है हमारी, आज वो माए कहां है हमारी जो अपनी औलाद से पूछे कि मेरे बच्चे आज कॉलेज में तूने कितनों को ये कुरान सिखा कराया, अल्लाह की किताब बता कराया। आज वो हमारे भाई कहां है जो अपनी बहनों को घर में पूछे कि बहन तू घर के बाहर गई थी क्या, कॉलेज में इस किताब के बारे में किसी से बात की कि नहीं की। आज हमारे पूरे मुतालबात अलग हो गए, तो अल्लाह ने क्या किया। आज जितने हम सजदे करते हैं, आज जितने उम्रे और हज हम करते हैं, इतने तो सहाबा को भी मयसर नहीं आए। लेकिन सहाबा अगर एक सजदा गिड़गिड़ा कर करे तो बहता हुआ दरिया का पानी उनके लिए जमीन की तरह बन गया। साद बिन वक्कास रजी अल्लाह ताला अनु दरियाए दजला इराक में ठहरे हुए, इराक फतह नहीं हो रहा है, किनारे पर खड़े हैं, देख रहे हैं कि यह पानी तूफानी लहरों के साथ बह रहा है और दुश्मन उस तरफ है, उस तरफ पार होना है, 2 से 3 महीने का पहरा हो गया, आगे बढ़ नहीं सक रहे हैं। आखिरी में पूरे सहाबा को किनारे पर जमा किया, आसमान की तरफ निगाह उठाई, कहा ए अल्लाह हम जो यहां खड़े हैं रब, हम हमारी जात के लिए, हमारे मुल्क की, हमारी कौम की तारीफ के लिए यहां लड़ने नहीं आए हैं, तेरे जात की किबरियाई के लिए ये जमीन पर आए। ए अल्लाह आज हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान मौजूद नहीं है कि जब वो मौजूद रहकर तुझसे दुआएं मांगते तो हमारे नबी की दुआएं सुन लेता, लेकिन अल्लाह की कसम है हमारा नबी हमको ये ईमान अता किया है तेरी तरफ से है रब्बुल आलमीन के नबी रहे या ना रहे तेरी जात हमेशा रहने वाली है। जिस नबी के होते हुए तूने वो दुआएं अल्लाह मेरे नबी के हक में कबूल की, आज वो नबी का उम्मती तुझसे वही दुआ मांगता है। कायनात तेरे हुक्म से चलती है, ये पानी तेरे हुक्म से चलता है, पत्ता पत्ता तेरे हुक्म से, जर्रा जर्रा कायनात का तेरे हुक्म से चलता है। हम इस दरिया को पार करने वाले हैं, इस दरिया में अपने घोड़ों को दौड़ाने वाले हैं, हुक्म दे अपनी दरिया को कि हमें ना डुबोए क्योंकि हम तेरे लिए निकले हुए। कहा पूरे घोड़ों को दौड़ाओ इसके ऊपर से। सहाबा तूफानी लहरों पर से घोड़े दौड़ाते हैं और पानी को हुक्म है कि मेरे बंदे हैं उसे डुबाना नहीं है। ये कुरान की तासीर थी सहाबा के पास, कुरान को इतना समझा, अल्लाह को ऐसा पहचाना, इतना यकीन कि कायनात की वो चीज जो दिखने में यकीनन तुमको डुबाए, सहाबा को यकीन था कि अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ नहीं कर सकती वो चीज। तुम तो 2 कौड़ी के दुश्मनों से डर जाते हो आज, जिसकी इतनी औकात नहीं है कि तुम्हारे बाल को बिंका करें। सूरह मुनाफिकून सूरह नंबर 63 की आयत नंबर 1 से लेकर 9 तक जब पढ़ेंगे, अल्लाह ने कहा आयत नंबर 4 में उसकी, सूरह मुनाफिकून सूरह नंबर 63, ये मुनाफिकीन की पहचान ये है कि कहीं दूर आवाज आती है तो ये समझते हैं ये आवाज इनके खिलाफ है। तेलंगाना की गड़बड़ हुई, बेटे आज घर के बाहर मत जाओ गड़बड़ है, ये मुनाफिक की सिफत है, ये मोमिन की शान हो ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि तुम कुरान तो पढ़ते हो लेकिन सहाबा के तरीके से नहीं पढ़ते। तुम कुरान कई बार खत्म करते हो रमजान में लेकिन सहाबा की तरीके से एक आयत को भी नहीं पढ़ते। सहाबा जब पढ़ते तो उसको समझते और महसूस करते कि ये अल्लाह अपनी तकरीर में मुझे क्या कह रहा है, अब मुझे करना क्या है। अरे आवाज तो दूर की बात है, अगर कोई सितारा और सैयारा मेरे सर के ऊपर गिर जाए, लेकिन अगर अल्लाह ने मेरे मुकद्दर में लिखा है कि एक बाल भी ना उखड़े तो अल्लाह की कसम सितारा और सैयारा चिकना चूर हो जाएगा, मेरा एक बाल सर पे से नहीं चलेगा। ये ईमान आएगा कहां से? इस कुरान से आएगा। हम इस कुरान को छोड़ चुके हैं। मैं आप लोगों को इल्तजा करता हूं, भीख मांगता हूं आप लोगों से, किस कुरान से जुड़ूं? एक बार आप लोग इससे जुड़कर इसको समझने वाले बन जाओ, अल्लाह की कसम है उसके बाद देखो कि अल्लाह आप लोगों से कैसा काम लेगा इंशाल्लाह। जुड़ेंगे ना? तो अब इस कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशुमार वाकयात सुनाए हमको। ये पूरा तारुफ देने के बाद अल्लाह का मैं आयतल कुर्सी के जिमन में मुख्तसर तारुफ देना चाहता हूं। आप और मैं जिस अल्लाह को मानते हैं,
थोड़ा सा उसको सिर्फ आयतल कुर्सी के जिमन में समझने की कोशिश करेंगे। पहले अल्लाह ने कहा अल्लाह अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल कय्यूम, अल्लाह जिसके सिवा कोई माबूद नहीं है, कोई ऐसी कायनात की जात है ही नहीं कि तुम जाकर उसकी इबादत करो सिवाय अल्लाह के। किसी जात में कायनात की अल्लाह के सिवा इतनी औकात, इतनी सलाहियत, इतनी ताकत है ही नहीं कि वो इबादत के लायक बन जाए। सिर्फ अल्लाह है इबादत के लायक। अल्लाह ला इलाहा, कोई माबूद नहीं है सिवाय अल्लाह रब्बुल आलमीन के। हुवल हय्युल कय्यूम, अरे तुम मुसलमान है कैसे अल्लाह को मानते हैं जिसकी हयात हमेशा से है, उसकी कोई शुरुआत नहीं है, शुरुआत उसके मखलूक की है। कय्यूम हमेशा कायम रहने वाला, ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, तुम एक ऐसे अल्लाह को मानते हो जिसे नींद लगना तो दूर की बात है, ऊंग भी नहीं आती, वो ऊंगता भी नहीं। ये ऊंगना, नींद लगना, ये तो मखलूक की सिफत है। मखलूक थक जाती है, मखलूक बेबस है, मखलूक कय्यूम नहीं है, उनको नींद भी आती है, वो सो भी जाते हैं, ऊंगते भी हैं। तो जरा गौर करो मेरे बंदो, तुम जिस जिसको मुझे छोड़कर पुकारते हो, तुम उन माबूदों के बिस्तर की भी पूजा करते हो, तुम उन माबूदों को झूलों पर भी लिटा देते हो, तुम उनको सुला भी देते हो, तुम उनको पैदा भी करते हो, तुम उनको भगाते भी हो कि शैतान आ गया पीछे राक्षस तो भागने लगा पैदा करने वाला आपका। अरे तुम ऐसे अल्लाह को नहीं मानते, तुम्हारा माबूद ऐसा नहीं है। वल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, ना उसे ऊंग लगती है ना वो सोता है। फिर क्या कहा अल्लाह ने, तुम लोगों को कुछ शक हो गया है कि आसमान जमीन क्या, सूरज किसी और का है, चांद किसी और का है, हवाएं कोई और चलाता है, पानी कोई और बरसाता है, क्या तुम समझते हो इतने सब खुदा है। लहू माफिस समावाति व माफिल अर्द, आसमानों और जमीन की हर चीज सिर्फ अल्लाह की है। अल्लाह क्या कहना चाह रहा है, मेरे बंदो तुमको अगर दुनिया में कुछ चाहिए, तुम खुद कुछ बनना चाहते हो, तो यहां वहां कहां भटकते फिरते हो, आओ मेरे पास, कायनात की जो चीज मांगोगे मैं देने के लिए तैयार हूं, मेरे सिवा है ही किसकी चीज। आले इमरान की आयत नंबर 27, अल्लाहुम्मा मालिक अल मुल्क तूती अल मुल्क मिम्मन तशा व तंजी अल मुल्क मिम्मन तशा, ऐ अल्लाह जिसकी मिल्कियत है कायनात की हर चीज, तू उसमें से जिसको चाहे जो चाहे अता कर दे और जब चाहे जिससे चाहे वापस खींच ले। किसी की औकात नहीं है, किसी की जुर्रत नहीं है, सकत और सलाहियत नहीं है कि जब तू देने बैठे तो कोई उसे रुका दे, और किसी की औकात, ताकत और सलाहियत नहीं है कि अगर तू छीनने बैठे तो कोई उससे तुझको रुका दे। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, ऐ मेरे बंदो तुम्हारा अल्लाह ऐसा है जिसकी कोई पैदाइश है ना उसको कोई मौत आती है, फिर तुम क्यों उनके पास जाते हो जिसको मैंने पैदा किया जो मर चुके हैं, तुम उनको मेरे साथ ठहरा देते हो। तुम जानते हो किस अल्लाह को तुम मानते हो, ये अल्लाह कोई तुम्हारा पड़ोसी अड़ोसी का छोटा मोटा गुड़ा गुड़ी नहीं है, कोई तुम जैसा इंसान नहीं है ये अल्लाह। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और तुम लोग मेरी नाफरमानी करते हो, मेरे नाशुक्रेपन पे उतरते हो, मेरे खिलाफ जाते हो, और इस उम्मीद में भी हो कि ये सब तुम करने के बावजूद तुम्हें कोई कयामत में मुझसे बचा लेगा। मंजल लजी यशफाऊ इंदहु इल्ला बेइज़्नि, किसकी औकात है कयामत के दिन जो अल्लाह के सामने जुर्रत कर ले शफात करने की जब तक के वो उसे इजाजत ना देते। किसी की औकात है, पूरे अंबिया अगर एक जगह जमा हो जाए, पूरे रसूल खड़े हो जाए, किसी नबी और रसूल की इतनी जुर्रत नहीं है कि अल्लाह की इजाजत के बगैर अपने होठों में जुम्बिश लाए उस दिन।
ऐसे अल्लाह के साथ तुम लोग बगावत करते हो? ऐसे अल्लाह के बारे में तुम इरादे और यकीन पर हो कि तुम जो चाहोगे कर लोगे और अल्लाह तुम्हारा कुछ नहीं कर सकता सिर्फ इसलिए कि तुमने किसी को अपनी पसंद से उसके मुकाबले में खड़ा कर दिया है? मंजल्लज़ी यशफ़ाउ इंदहू इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम वमा खल्फहुम। अरे तुम तो इतने बेवकूफ हो कि तुम वो चीज जानते भी नहीं जो तुम्हारे पीछे है। तुमसे तो अच्छी मकड़ी और मक्खी है। क्यों है मक्खी और मकड़ी अच्छी? कोई जवाब दे सकते? बेशक बेटा अल्हम्दुलिल्लाह सबसे प्यारा जवाब था। एक अल्लाह को मानते इसलिए सबसे अच्छे हैं वो लोग। सुवर भी बहुत अच्छा है बेटा, वो भी सिर्फ एक अल्लाह को मानता है। मैं जिस उसमें कह रहा था कि तुम पीछे नहीं देख सकते लेकिन मकड़ी और मक्खी उसके दीदे 360 डिग्री पे फिरते, उन्हें सामने भी देखती पूरा पीछे भी देखते। तुम उससे भी गए गुजरे हो, उससे गए गुजरे रहकर रब के मुकाबले में खड़े हो गए। या अलमु मा बैना अयदीहिम, तुम्हारा रब तो वो है जो वो सब भी जानता है जो सामने है, बेदीहिम वमा खल्फहुम और वो भी जानता है जो पीछे है, जो गायब है। किससे गायब है? अल्लाह से कोई चीज गायब नहीं रहती। हमारा अकीदा क्या है? अल्लाह तो हर चीज जानता। जो चीज तुमको सामने दिखती, जो चीज तुमसे गायब है, वो दोनों भी वो जानता है। तुम तो कमजोर है, तुम वो देख ही नहीं सकते जो तुम्हारे पीछे। या अलमु मा बैना अयदीहिम वमा खल्फहुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। आज साइंस की तरक्की पर नाज है तुमको। आज साइंस ने इतनी तरक्की कर ली कि तुम दुनिया के किसी और कोने में अपने भाई से बात करना चाहते हो तो चंद उंगलियां हिलाए और बात हो गई। तुम उस कोने में भाई को देखना चाहते हो, लो देखकर बात करो। तुम इस कोने से उस कोने में जाना चाहते हो, जाओ कुछ घंटों के सफर में। तो साइंस पर नाज है आज तुमको। कभी गौर किया कि कुरान से कुरान बेहतर है कि साइंस बेहतर है आज की? जो ड्रामे वाला बोल रहे हैं यकीन से बोल रहे हैं? यकीन है ना? सहाबा से बेहतर कोई मुसलमान है? सहाबा से बेहतर कोई और कुरान को समझ सकता जमाते मुसलमानों में? अगर ये साइंस की तरक्की इंसान के अख्तियार में होती तो ये कुरान को सबसे अच्छे समझने वाले सहाबा थे, उस जमाने में एटम बम बना लेते थे। अल्लाह कह रहा है कि नहीं मेरे बंदो, वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। तुम अपने इल्म के दायरे में, तुम्हारी नॉलेज में, तुम्हारे इल्म में कोई चीज उस वक्त तक नहीं ला सकते जब तक कि मैं तुमको देना ना चाहूं। ये जो साइंस वगैरह की है, तुम तरक्की के आज बड़े ढोंग कर रहे हो, ये रब का फैसला है कि तुमको अता करे तो मिल गया है, वरना 1400 साल पहले वालों को नहीं मिला। नबी से बेहतर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कायनात में कौन हो सकता? लेकिन हमने उनके जमाने में ये तरक्कियां नहीं दी। उनके जमाने में ना वायरलेस है, ना टेलीफोन है, ना माइक्रोफोन है, कोई चीज नहीं है। ये तुमको क्यों दी? क्या तुम समझते हो खुद की सलाहियत से ये चीजें आ गई तुम्हारे पास? नहीं, इल्ला बिमा शाह। हम अब इरादा किए कि अब तुमको अता किया जाए, इंसान हमने अता कर दिया, वरना तुम अपने इल्म में ला ही नहीं सकते कोई चीज जब तक कि हम तुमको ना दे दें। वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। अब ये जो इतना तुम सुन रहे हो, जरा इसकी कुर्सी के बारे में कुछ सुनो। वसीअ कुर्सियहु समावाति वल अर्द, इसकी जो कुर्सी है आसमानों और जमीन पर फैली हुई है। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी है कुर्सी। उसको समझने के लिए पहले आसमान और जमीन, आज आपकी साइंस, आपकी मेरी साइंस क्या बोल रही है उसके बारे में थोड़ा सा बोल देता हूं। आज आपकी मेरी साइंस बोल रही क्या बोल रही मालूम है? हमारा दम निकल गया, अब आगे हमारे को नहीं मालूम करना है ये दुनिया कायनात कितनी बड़ी है। मालूम आपको, अभी लेटेस्ट साइंटिफिक रिसर्च ये है, जो जितने बड़े बड़े दूरबीन लगाकर ये देख रहे थे, ये कहते हैं कि हमारे इख्तियार के बाहर है ये बताना ये कायनात कितनी बड़ी है। हम नहीं बता सकते बोल दिया। लेकिन अभी तक जितना बताए क्या बताए मालूम है आपको? ये बताए कि जो जमीन पे आप रहते हैं, ये जमीन जैसा आप जिस शहर में रहते हैं, वो शहर एक स्टेट में है, वो स्टेट एक मुल्क में है, सही है कि गलत? वैसे जिस जमीन पे आप रहते हैं, ये जमीन एक प्लेनेटरी सिस्टम में है, जिसको
शमसी निजाम बोलते उर्दू में, सूरज और उसका एक निजाम शमसी निजाम। ये पूरे शमसी निजाम जिसमें सूरज है, 8 सैयारे 8 सैटेलाइट्स 8 प्लैनेट्स हैं, प्लैनेट्स के अतराफ मून्स उसके सैटेलाइट्स हैं और तारे हैं, आसमान पे तारे दिख रहे हैं ना। तो अपने बचपन में बोलते थे तारे गिन सकता क्या बोलते थे, तो दूरबीनों वगैरह से साइंस अंदाजा लगा के बोली ये जो तारे अपने आसमान पे अपने को दिखते कितने है जानते हैं, 200 बिलियन है बोली। 200 बिलियन बोले तो आपको बिलियन बोले तो नहीं समझ में आ रहा, 1 बिलियन कितना का रहता मालूम, 1000 मिलियन का रहता, कितना का रहता, 1000 मिलियन का 1 बिलियन, 1000 क्या बोला मैं मिलियन, 1 मिलियन कितने का रहता मालूम, 10 लाख का, 10 लाख का 1 मिलियन, 1000 ऐसे मिलियन का 1 बिलियन, 200 बिलियन तारे है, ये 200 बिलियन तारे, ये सूरज, 8 सैयारे, इसके अतराफ के चांद मिला के इसको क्या बोले मालूम है, आपका प्लेनेटरी सिस्टम, शमसी निजाम, आपका शमसी निजाम। ऐसे हम जिस, ये हो गया स्टेट, आप जमीन पे रहते हैं आपका सिटी, सिटी का स्टेट क्या है, ये शमसी निजाम। शमसी निजाम में क्या क्या है भाई, शमसी निजाम में एक सूरज है, 8 सैयारे हैं, चांद है, 200 बिलियन तारे हैं। ऐसे 200 बिलियन तारों का, ऐसे शमसी निजाम का, हम जिस कायनात के कंट्री में रहते हैं उसका नाम है मिल्की वे, उसमें ऐसे 200 बिलियन शमसी निजाम है। कितने है? नहीं समझे अभी भी, अंदाजा लगा सक रहे हैं कुछ भी नहीं लगा सकते, इख्तियार के बाहर है आपके मेरे। फिर ये है नहीं, है मतलब ऐसा ठहरे हुए नहीं है, साइंस बोल रही है ये इतनी तेजी से एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। आप जानते हैं आप अपनी जमीन कायनात में क्या रफ्तार पे सफर कर रही है, किसी को मालूम है, अपनी ये जमीन कायनात में सूरज, अपनी ये जमीन और 8 सैयारों को लेके एक ब्लैक होल बोलते हैं इनके हिसाब से, ये पूरी अपनी सूरज ये पूरे सैयारों को लेके उसकी तरफ सफर कर रहा है, स्पीड क्या है मालूम अपनी, अब है किसी को अंदाजा, 1 लाख किलोमीटर 1 घंटे में सफर कर रही जमीन, 1 लाख किलोमीटर 1 घंटे में। ऐसे जो 200 बिलियन ऐसे पूरे चीजें हैं ना, ये एक दूसरे से इस तरह दूर फैलते चले जा रहे हैं, फैलते चले जा रहे हैं, कहां तक चले जा रहे हैं पता ही नहीं है। अल्लाह क्या बोल रहा मालूम है, वसीया कुर्सी यहू समावादी वल अर्ध, ये जो पूरा आसमान है इसके ऊपर फैली हुई मेरी कुर्सी है बोले। तफसीर इब्ने कसीर आयतल कुर्सी के लिए पढ़िए, सहाबा पूछे अल्लाह के रसूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुर्सी अल्लाह ताला की कितनी बड़ी है बोले। अब ये समझ में आया ना, कायनात हमारे अख्तियार के बाहर निकल गई कितनी बड़ी है, समझ सकते इसको। सहाबा पूछे अल्लाह के रसूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर हमारे माँ बाप कुर्बान हो जाएं, ये अल्लाह की कुर्सी कितनी बड़ी है बोले। अल्लाह के नबी बोले देखो सहाबा, तुम बीच रेगिस्तान में ठहरे, जिधर नजर डाल रहे बस रेगिस्तान ही रेगिस्तान, उधर देखो उधर देखो पूरा पलट जाओ, रेगिस्तान ही रेगिस्तान है, कोई और चीज नहीं है सिर्फ रेगिस्तान है। आखिरी उंगली में से अंगूठी निकाल के वहां टपका दो, ये अंगूठी और रेगिस्तान के मुकाबले में कितनी बड़ी है पूछे, कोई औकात है उसकी। अल्लाह के नबी कहते हैं ये पूरे आसमान और जमीन की वसात अल्लाह की कुर्सी के सामने उस अंगूठी के बराबर है, और अल्लाह ताला के नबी कहते हैं उस कुर्सी पर अल्लाह नहीं है सिर्फ अल्लाह का पांव है, अल्लाह के अर्श पर अल्लाह है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अनु कहते हैं अल्लाह का अर्श उस कुर्सी के मुकाबले में इतना बड़ा है कि वो कुर्सी उस अंगूठी के मानी उस अर्श के सामने, और उस पर अल्लाह की जात है जिसकी आप और मैं इबादत कर रहे हैं। ऐसे अल्लाह को छोड़कर हम किस किस के पास जाते हैं शिर्क करते, अल्लाह अकबर, कैसा अल्लाह है हमारा, हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते इस अल्लाह का। वसीया कुर्सी यहू समावाती वल अर्ध वला यऊदुहू हिफ्ज़ुहुमा, और इस पूरी कायनात की हिफाजत करने से वो जरा भी नहीं थकता। वला यऊदु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम, वो तो अल अली है, अली नहीं है वो, अली रजी अल्लाह ताला अन्हु अली नहीं है, अल अली है, अली आला से, सुभान रब्बियल
आला अरबी में कहते हैं सबसे ऊंचाई वाली चीज को, सबसे ऊंचाई पर अगर कोई जात है तो वो हमारे अल्लाह की जात है। अल अजीम, इंतहाई ताकतवर है। ये आपकी आयतल कुर्सी है। ऐसे अल्लाह, ऐसे अल्लाह के पैदा किए हुए हैं आप और मैं, ऐसे अल्लाह के पैदा किए हुए हैं हमारे हर गैर मुस्लिम भाई और बहन, ऐसे अल्लाह के पैदा किए हुए कायनात की हर चीज। अब इस अल्लाह के मुकाबले में सोचो, जब तुम किसी इंसान को कहते हो ये अल्लाह के बराबर है, जब तुम कहते हो कि अल्लाह कोई फैसला सुनाता है तो कोई अल्लाह का नेक बंदा उस फैसले को अल्लाह को बदलने लगाता है, अल्लाह अकबर, कैसी बड़ी तोहमत अल्लाह पर बांध रहे। अल्लाह कह रहा है कि कोई रसूल या नबी है जो मजाल करे कयामत के दिन मेरी इजाजत के बगैर होंठों में जुम्बिश ला ले, हो सकता कोई ऐसे अल्लाह का कोई मुकाबला भी कर सकते? अल्लाह अकबर। ये जो अल्लाह है, मेरा आज का जो उनवान है, ये अल्लाह से आप मुलाकात करने वाले हैं जन्नत में गए तो इंशाल्लाह। अल्लाह अकबर। ये अल्लाह से आपकी और मेरी इंशाल्लाह मुलाकात होने वाली है। मैं बगैर अब ज्यादा तफसीलात में गए के क्यों नहीं जाऊंगा, तफसीलात में बोलो, क्यों नहीं जाऊंगा बोलो। हाँ हाँ जी जी हाँ माशाल्लाह, भाई को मेरी तरफ से एक चाय जरूर देना, सही जवाब दिए। ये तफसीलात में चले गया तो अगले साल आप लोग गांधी भवन पे नहीं आते। वो जो चंद चंद लम्हे हैं उन लम्हों के बारे में, इस रब के बारे में बताता हूं, लेकिन उसको बताने के पहले कुछ सहाबा का इक्का दुक्का वाकया सुनो। अल्लाह पर ईमान कैसा था सहाबा का, और अल्लाह कितना हयादार है वो समझना चाहते हैं कि अल्लाह आपके और मेरे कोई अमल का मोहताज नहीं है। आप और मैं अल्लाह के लिए कोई चीज छोड़े या अल्लाह के रास्ते में निकाल दिए तो अल्लाह को कुछ भी नहीं मिलता। पागल, अल्लाह ही तेरे को दिया था, तू अल्लाह को क्या देता वापस? शैतान भटकाता, तू अल्लाह को दे रहा क्या? अरे अल्लाह को नहीं दे सकता, अरे पागल, अल्लाह ही तेरे को दिया था ना। अल्लाह ताला बोले तू मेरा नाम लेके जब निकालता तो वो मैं उसको उठा के रखता नहीं, खाली क्या करता हूं बोले, उठा के रखता नहीं, जब तू कयामत में वापस आएगा तो उसे खूब बड़ा कर दूंगा तुझे। एक रुपया खैरात करा उसके बदले में 7,000 रुपए देने तैयार हूं मैं। बताओ कोई सौदा करने वाला है? 70,000 रुपए तो एक रुपया निकाल, 70,000 वहां पे देने के लिए तैयार। लेना चाहेंगे नहीं लेना चाहेंगे? बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक वाकया बोलता हूं। पहले अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान किए सहाबा को कि देखो दुश्मन हमसे लड़ने के लिए तैयार है, भारी भरकम फौज के साथ, हथियार के साथ आया हुआ है। जाओ सहाबा, तुम लोगों के इख्तियार में जो जो चीजें हैं जरा जमा करो, लाओ और अल्लाह के लिए वो चीजें अल्लाह के रास्ते में निकालो ताकि हम उनको इस्तेमाल करें और हम भी दुश्मन के मुकाबले के लिए कुछ साजो सामान खरीद लें। सहाबा निकल पड़े। बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे प्यारे मौज़िन, सबसे पहले मौज़िन जिसकी अजान के ऊपर सारा मदीना माशाल्लाह रश्क करता, बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु बड़े परेशान हो गए। बोले अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि कुछ ना कुछ लाओ अब रास्ते में अल्लाह के, और अल्लाह की कसम है कि बिलाल के पास तो कुछ भी नहीं है। अल्लाह की कसम है बिलाल के पास कुछ नहीं है। आज कोई एक मुसलमान बता दो जिसके घर में एक दाना अनाज का भी ना हो, है कोई ऐसा? अल्लाह के नबी के सबसे प्यारे मौज़िन उनके घर में एक दाना भी नहीं था। नबी ने कहा लाओ मेरे रास्ते में, परेशान हो गए। बोले अल्लाह अकबर, मेरी गीरत, यानी किसकी गीरत? अरे बिलाल रजी अल्लाह तआला ने जब आप मेरी बोलते तो मैपन नहीं था वहां। मुसलमान की गिरत यह गवारा नहीं करती कि दूसरे मुसलमान से भीख मांगे जाकर, अपनी गरज के लिए हाथ फैलाए। हमारे पास आज जकात का सिस्टम कैसा हो गया मालूम है? जकात कैसा निकालते मालूम? नहीं भाई, जकात हमारे खानदान में जो गरीब है उनको दे रहे हैं। अच्छा, वो खानदान का जो गरीब है ना, 1950 से लेके 2050 तक उन्हें गरीबी रहता, हर साल उसको जाती। अरे कमबख्त है, तू ये साल गरीब है तो अगले साल तक फिर कैसा गरीब है रे भाई? अगर ये साल का कोई गरीब तुमसे जकात ले लिया और अगले साल भी उन्हें गरीब है का मतलब उन्हें गरीब नहीं है, तुम्हारे खानदान का फकीर है। ये हया हमारी कैसा गवारा कर रही?
कि लोगों की जकात पे पलूं। मजबूरी इंसान को आ सकती है, जकात देना है, मजबूर मुसलमान को देना है। आज मेरे खानदान में एक मुसलमान मजबूर है, आज ये साल जकात दे दिया, अगले साल हाथ बन के बैठा फिर घर के सामने आके, देखिए जरा जकात दीजिए, फिर एक साल क्या करा रहे तू, फिर नहीं समझे? कयामत में अल्लाह के नबी क्या बोले, कितने सवाल होंगे, जब तक इसका अल्लाह को इत्मीनान बख्श जवाब ना मिले तुम अपने पैर में जुम्बिश नहीं ला सकते। जुम्बिश किसको बोलते मालूम है? कभी आंख आपकी फड़फड़ाती उसको जुम्बिश बोलते, उसको जुम्बिश, पैर की रग भी नहीं हिल सकती उतना बोले जब तक के पांच सवाल अल्लाह को मुतमईन करके जवाब ना दे दे। तुम्हारे एरिया के ये कौन सा पुलिस स्टेशन है शकील भैया का? हाँ, कुलसुमपुरा के इंस्पेक्टर कभी पकड़ लिया तो तुम उनको मुतमईन नहीं कर सकते। अल्लाह को मुतमईन करना बोले अपने जवाबों से अल्लाह के नबी कर सकते? अरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं जिस बंदे से अल्लाह ने सवाल किया समझो खत्म कर दिया गया, बर्बाद कर दिया गया उस दिन जिससे सवाल हुआ। सवाल क्या है? पांच। पहला सवाल क्या है जानते हैं आप लोग? अच्छा, जिंदगी पहले मिली या जवानी पहले आई? अच्छा सोच के जवाब दो, जिंदगी पहले मिली या जवानी पहले आई? हाँ, अरे शकील भाई जिंदगी पहले मिली बोल रहे हैं, पहले जिंदगी मिली तो जवान हुए बाद में, पक्का ना? चलो ठीक है, सही जवाब था। लेकिन कयामत के दिन अल्लाह ताला का पहला सवाल जिंदगी पे नहीं है, पहला सवाल है जो जवानी मैंने तुमको दिया था कहां पर खर्च करके आए? क्यों? क्योंकि जिंदगी 60 साल की थी, उस जिंदगी के अंदर भरपूर मेरी इबादत या बगावत करने की सकत तेरे में तेरी जवानी में थी, वो जवानी क्या क्या थी? पहला सवाल। दूसरा सवाल है जिंदगी क्या किया? तीसरा सवाल पैसे कहां से कमाया? क्या है सवाल? चौथा पैसे कहां खर्च किया? तो जकात जा बने वहां निकाल के खुश मत हो जाओ, जकात निकाले, सवाल होने वाला है जकात मुस्तहक को पहुंची कि नहीं पहुंची। शैतान मुतमईन कर दिया हमको, अरे हर साल हम जकात, अच्छा जकात में क्या निकालना है? पैसे देना है ना, पैसे देना है, अनाज देना है। अरे कैसे मुसलमान हो गए हम लोग, पैसे दो बोले तो साड़ियां देते, लुंगियां देते। अरे अजीब कौम, अल्लाह अकबर। कुरान हदीस में जकात में पैसे देना है तो वह साड़ियां बिलौजा लुंगियां देते, बनियाना चड्डियां देते वहां। अच्छा फितरे में बोले अनाज दो तो फितरे में लेके जाके पैसे देते। क्या हो गया मालूम है? हलाल पैसा तो था, तुम खर्च करे नियत अच्छी रख के बर्बाद हो गए, बर्बाद हो गए। अल्लाह कबूल नहीं किया तुम्हारे हलाल खर्च को, कबूल नहीं किया क्योंकि तुम अल्लाह को पहचाने नहीं थे असल में, नहीं समझे? जकात अब देख समझ के देंगे ना, घर के आदि फकीर को नहीं देना, ढूंढ के मुस्तहक को पहुंचाना, ढूंढ कर मुस्तहक को पहुंचा जो जकात का मुस्तहक है। कई मुसलमान तुम्हारे भाई और बहनें भूख से बिलबिला रहे, आंग के कपड़े को बिलबिला रहे, उनको ढूंढ कर जाकर जकात दो इंशाल्लाह। समझे कि नहीं समझे? अरे जवाब नहीं दे रहे ना, उर्दू आती ना पुरों को, ढूंढ के देंगे ना तो ढूंढ के देना, बोले तो कारवान से मेहदीपट्टनम तक नहीं ढूंढना। गरीब मुसलमान वट्टेपल्ली हसन नगर में रहते, इतने गरीब है कि एक साहब बकरीद में गोश्त बांटने को गए तो हमारे बाद मुसलमान भाई पूछे भाई आज क्या बात है, आज गोश्त बांटने आया हसन नगर में। गुर्बत इस हद तक है कि बेचारे मुसलमान को नहीं मालूम कि आज उसकी ईद है। आपको पूछने वाली है, बाजू थे, हम बड़े बड़ी बातें कर रहे हैं दुनिया में इस्लाम लाने की बात कर रहे हैं, बाजू घर के नहीं लाया आज तक इस्लाम। अल्लाह जालिम और ना इंसाफ नहीं है, हमसे काम ही नहीं ले, क्यों? अल्लाह को ही नहीं पहचाने, अल्लाह को नहीं पहचाने तो अहकामत कहां से पहचानेंगे, नबी की सुन्नतें कहां से समझ में आएंगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? अभी कुछ समझ रहे, नहीं समझ रहे? क्या समझे, क्या समझे इतने पूरे बयान में मेरे? एक का भी जवाब नहीं आया अभी तक, पक्का? कुरान से जुड़ जाना बोले तो सीने को लगा लेके नहीं फिरना, खोल के पढ़ना, डॉक्टर दवा दिया तो गले में लटका के फिरते, क्या कहते डॉक्टर दवा दिया तो? हाँ, रोज बाजू रख लेके सोते, वो दवा लेके ऐसा रख देते,
मैं अच्छा हो जाता हूं, बोल के नहीं होते, मर जाते। दवा इस्तेमाल करना पड़ता। कुरान, कुरान आप लोग रमजान में कह के लिए पढ़ते, एक हरूफ पढ़े तो क्या होता? हाँ, अल्लाह ताला ने बोले कुरान में कहीं नहीं की देता हूं, बोल के ये हिदायत को है, हिदायत की नीयत से पढ़ो, सवाब भी देता हूं। मुसलमान बोल रहा भाई ये हिदायत, बोले तो बहुत टेंशन दिख रहा, अल्लाह ताला हिदायत को रहने साले सवाब दे दे, बोलो नहीं समझे? सही बोलो, समझे नहीं समझे? अल्लाह के घर में पक्का? तो हिदायत की नीयत से पढ़े तो खुद ब खुद सवाब मिलता। खाली सवाब की नीयत से पढ़े तो सवाब देने के पहले सवाल होता कि हिदायत कहीं को नहीं लिया। ठीक है, वो सवाब दे देता हूं, वो बहुत बड़ी जन्नत देता हूं तेरे को, मगर पहले ये जवाब दे के हिदायत कहीं को नहीं लिया। पांच वक्त नमाज पढ़ो, आयत आई अकीमुस सला, वा अकीमुस वा दस ने किया, अलीफ दस ने किया, खाफ दस ने किया, या दस ने किया, मीम दस ने किया, फिर अलीफ असलात का दस ने किया, फिर सौद दस ने किया, लाम दस ने किया, वो दस ने किया, वो खड़ा अलीफ दस ने किया, वो ता दस ने किया, जुमला सौ हो गए। अल्लाह सौ ने क्या दे? अच्छा ठीक है, वहां ठहर रखे हुए देख, सौ ने किया, वो जाके ले ले, जरा पहले जवाब दे नमाज कहीं गुने पड़ा, वो पढ़ के पूछ। नहीं समझे? तो सवाब नहीं मिलता, पहले जवाब देना पड़ता। हिदायत की नीयत से पढ़ो, जब तुम अमल करने लगते तो अमल का अजर उसका भी सवाब इंशाल्लाह। तो मैं क्या बोलना चाह रहा था, बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु के वाक़े में ज़कात का सुना रहा था आप लोगों को, मुस्तहिक़ीन को पहुंचाओ। अब निकले बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु, परेशान होकर बोले घर में तो एक दाना नहीं है अनाज का, लेके कुछ तो करना पड़ेगा। ये क्यों सुनाया वाकया मालूम है ज़कात के बारे में? ये बेगिरत मुसलमान जो खाली फकीर बन गए ठहरावा है हर साल, मुस्तहिक़ीन का हक मार रहा, उस बेशरम बेहया मुसलमान को बोलो कि कमबख्त सिख बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु से, हमारे नबी के मौज़िन से, इस उम्मत के पहले मौज़िन से सुख सीख के कैसी हयादारी और मर्दानगी थी। बोले कि मैं मेहनत करके कुछ कमाऊंगा, आज जाके मैं कुछ ऐसी मेहनत करूंगा कि कुछ उजराना जल्द से जल्द मिले। किस्मतों को उन्हें एक यहूदी मिल गया उनके मोहल्ले का, बोले कि यार तेरे पास कुछ काम है तो लगा दे काम पर। बोला कि ठीक है, देखो ये पूरा काम है आज दिन तमाम, तुम करो, शाम में मौजा ले लो। बड़ी खुशी से बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु क्या करने लगे? काम करने लगे। सुबह से शाम तक काम करते हैं, मगरिब का वक्त आ गया, बोले कि भाई मेरी उजराना, मेरी उजरत दे, तनख्वाह दे आज की, मेहनताना दे मेरा सैलरी। बोला लो क्या दिया मालूम है? सूखा एक खजूर। क्या दिया? बोले कि ये इतनी मेहनत के बाद। बोला कि तेरा मेरा कोई मुआहदा तय हुआ था, मैं तुझको बोला था इतनी तनख्वाह दूंगा? नहीं बोला था, बस ये दे तो लेता है ले, नहीं तो छोड़ दिए। बिलाल रजी अल्लाह तआला हाथ में ले लिए, देखो अब क्या कहते हैं। बोले अल्लाह की कसम, सुबह से शाम तक मैं भूखा था, खजूर मेरे हाथ था, जी चाहता है कि खजूर खा लूं, जी चाहता है खजूर खा लूं कि भूख बर्दाश्त नहीं होती, लेकिन मेरे नबी का हुक्म याद आता है, जो कुछ तेरे पास है ला उसमें से कुछ। अब मैं फिक्र में लग गया है बिलाल, तेरे रसूल का हुक्म है, जो कुछ है ला, ये खजूर ही है, मेरे नबी कहते हैं ला। लेकिन फिर सोचने लगा कि ये खजूर से नबी क्या करेंगे, वहां तो अबू बकर का माल होगा रजी अल्लाह तआला अन्हु का, वहां तो उमर और उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का माल होगा, अब्दुल रहमान बिन औफ जिसके सोने के भरे हुए ऊंट आते थे वैसे सहाबा माल लाए होंगे, खजूर कहा कि फिर खा जाऊंगा। फिर ख्याल आया कि नहीं, वो खजूर की कोई हैसियत हो या ना हो, सुनो, वो खजूर की कोई हैसियत हो या ना हो, मेरे नबी के हुक्म की हैसियत है, नबी ने कहा कुछ लाओ मैं इसे ले जाऊंगा। बिल आखिर वो खजूर ले गए और आहिस्ते से दूर खड़े हो गए ताकि देखें कि सब क्या लाए हैं, छुपके से सोचा कि आखिरी में दे दूं अल्लाह के नबी को ताकि शर्मिंदा ना होना पड़े। सब में खड़े हो गए, देखते हैं एक से एक सहाबी कुछ ना कुछ लाए हैं। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरों को देखकर लोगों को पहचान लेते, माशाल्लाह अल्लाह की तरफ से। चेहरे को देखा, कहा बिलाल इधर। बोले अल्लाह अकबर, मैं तो समझा के गया। बुलाए नबी सामने, बोले बिलाल क्या लाया है? कहा अल्लाह के नबी आज सारे दिन की मेहनत के बाद ये खजूर। अल्लाह के नबी ने खजूर ले लिया, कहा ठहरिया। सारे सहाबा ने माल जमा कर दिया अपना अपना।
अल्लाह के नबी ने सहाबा को कहा कि तुम सब के सब इस माल के पास जमा हो जाओ और ये माल को एक जगह जमा कर दो पूरा। सहाबा ने पूरा अंबार माल का एक जगह कर दिया, पूरे सहाबा खड़े हो गए। अल्लाह के नबी कहते हैं ऐ सहाबा मेरे बाजू जिब्राइल खड़े हैं। कौन खड़े हैं? और अल्लाह के पास से पयाम लाए हैं। अल्लाह कहता है कि आज जितना माल मेरे रास्ते में है नबी आपके सहाबा ने जमा किया उस सब माल को एक तरफ कर दो जमा, और सबसे ऊपर मेरे बिलाल का खजूर रख दो। अल्लाह की नजर में इससे प्यारी आज कोई खैरात नहीं है। नहीं समझे? अल्लाह ताला क्वांटिटी नहीं देखता, परसेंटेज देखता। दोनों में क्या फर्क है? मेरे पास 100 रुपए है, मैं उसमें से 25 रुपए दिया, कितने परसेंट दिया? 25% दे दिया। दे दिया कि नहीं दे दिया? मेरे पास 1 रुपया है और मैं वो 1 रुपया दे दिया, कितने परसेंट दिया? सहाबा के पास था बहुत कुछ दिया, बिलाल का जो कुछ था सब कुछ दे दिया। अल्लाह के करीब जाना चाहते हो तो तुम्हारे पास क्या है कि औकात नहीं है, जितना है उसमें से कितना देते हो कि औकात है। महीना बरकतों का है, खूब बरकतें और रहमतें अल्लाह की लूट लो इस महीने में। ये सबक सीखो हमारे बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु से। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महाज पर निकल रहे हैं, सारे सहाबा तैयारी कर चुके हैं, सब लोग अपने अपने सवारियों पर सवार होने हैं। अचानक देखा कि धूल उड़ाता हुआ एक दूर से एक शख्स आ रहा है। ये किसके तारुफ में बोला? मैं बिलाल रजी अल्लाह तआला के तारुफ में बोला ना। अभी जो वाकया सुनाया किसके तारुफ में था? या अल्लाह, मैं तकरीर खत्म करके जाता हूं शकील भाई। अरे अल्लाह के तारुफ में सुनाया। नहीं समझे? अभी भी नहीं समझे? अरे बिलाल एक खजूर खैरात करे तो रहमान ऐसी रहमत वाला है, ये बताना चाहता था। बिलाल का तारुफ नहीं दिया मेरे भाई। बिलाल रजी अल्लाह तआला के इस वाके में अल्लाह का तारुफ दिया कि आपका मेरा अल्लाह कितना चाहता आपको और मुझे। एक और साहबी आए। ये सब क्यों हो रहा मालूम? नजर इतनी छोटी क्यों है? क्योंकि ये ऐनक लगी हुई नहीं आंखों के सामने। जब सहाबा को ये ऐनक लग गई थी ना, कौन सी ऐनक लगी? तो लगा जन्नत के अंदर का भी मंजर देख रहे थे। तुम अपने सामने का मंजर नहीं देख सक रहे, समझ नहीं सक रहे। सहाबा को जन्नत की आवाजें आ रही थी, जन्नत का मंजर दिख रहा था इसके। नहीं समझे? देखना है जन्नत, ये ऐनक लगाओ एक बार इंशाल्लाह। सहाबा अपनी सवारी पर बैठकर अल्लाह के नबी के साथ जाने के लिए तैयार है। अचानक देखा कि दूर से एक शख्स धूल उड़ाता हुआ आहिस्ते आहिस्ते अपने सवारी पर आ रहा है, खच्चर पर या घोड़े पर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रुक जाए, कौन आ रहा है? बाद साहबा ने समझा कि कोई दुश्मन है। फिर बाद ने कहा कि दुश्मन तो इतना आहिस्ता नहीं आएगा, पता नहीं कौन जरूरतमंद है, पता नहीं हम में से कोई हो, पता नहीं कोई पैगाम लाया हो। रुक गए। एक शख्स आया, बड़ा बहरान सा लग रहा था। बोला ये मोहम्मद कहाँ है? मोहम्मद कहाँ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? साहबा ने कहा क्या बात है? साहबा चौंक गए, बोले इस तरह क्यों पूछ रहा है? बोला नहीं, मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलना है, मुझे कुछ सवाल करना है उनसे। अल्लाह अकबर, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सादगी पर कुर्बान हमारे माँ बाप। वो पहचान नहीं सकता कि वक्त के रसूल कौन है और आप कितनी ठाट बाट लगाते हैं कि सारी दुनिया आपको पहचाने। कहा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। करीब गया, बुलाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे कुछ सवाल हैं आपसे। मैं बड़ी दूर से सफर करता हुआ आया, इतनी दूर से आया हूं कि मेरा रास्ते में तोशा खत्म हो गया। जब तोशा खत्म हो गया और भूख से बिलबिला रहा था तो रास्ते में मैंने पत्ते भी खाए, ऊंट की मेंगनियां भी खा लिया सूखी हुई भूख बर्दाश्त नहीं करके। अब फिर बड़ी ही दूर से थका माना और बहुत शिद्दत की भूख में हूं, लेकिन आपसे कुछ दो सवाल करने हैं। कहा क्या वाकई आप अल्लाह के रसूल हैं? कहा अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। कहा क्या वाकई अल्लाह हमारा माबूद है, अकेला उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं? कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। कहा पढ़ाइए कलमा। हाथ बढ़ाया, अल्लाह के नबी ने कलमा पढ़ा दिया, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। उसके बाद अल्लाह के नबी ने कहा कि देखो तुम बड़े थके मांदे हो, तुम बड़ी दूर से सफर करके आए हो, तुम भूखे और प्यासे हो, मैं और मेरे सहाबा दीन के दुश्मनों से लड़ने जा रहे हैं, तुम चाहो तो हमारे साथ आ जाना।
या नहीं तो आराम से रुक कर खा पी कर अपने वतन की तरफ सफर कर लेना। क्या जवाब आया देखो साहबी का, अल्लाह अकबर, कुर्बान हमारे सहाबा पर से भी हमारे माँ बाप और हम। वो जवाब देता है कि अल्लाह के रसूल, मैं ईमान नहीं लाया तो भूखा प्यासा आपके पास आया, अभी ईमान लाने के बाद पता चला कि अल्लाह के दीन को मुश्किल है, अल्लाह की कसम लानत है ऐसे खाने पर कि ये अल्लाह का बंदा बैठ कर खाए जबकि वक्त का रसूल और उसके साथी दीन को बचाने के लिए लड़ने निकल जाए, मैं चलता हूं आपके साथ। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, चलो। सवार हो गया सवारी पर, कुछ दूर आगे बढ़े, अचानक जोर की आवाज आई पीछे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलट कर देखते हैं, ये शख्स अपने ऊंट पर से गिर गया, ऊंट भी गिर गया। कहा है अब्दुल रहमान बिन औफ, है अब्दुल्ला बिन मसूद, दौड़ो दौड़ो उसे उठाओ। वो दोनों अपनी सवारियों को रोके, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी को जल्दी रोके। वो दोनों करीब पहुंचे तो देखा कि उसके मुंह से खून बह रहा है और वो दम तोड़ चुका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब गए, चेहरे को देखा और फौरी पलट कर वापस होने लगे। जैसे ही अब्दुल्ला बिन मसूद ने देखा, अब्दुर्रहमान बिन औफ ने देखा कि अल्लाह के रसूल ने उसके चेहरे को देखा और फौरी चेहरा पलटा कर वापिस हुए, पीछे वापिस होने लगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज लगाई, या अब्दुल्ला बिन मसूद। हाजिर या रसूल अल्लाह। लब्बैक या रसूल अल्लाह। अल्लाह के नबी मैं हाजिर हूं। अल्लाह के रसूल हुक्म। कहा कि ए मेरे अब्दुल्ला बिन मसूद, है अब्दुर्रहमान बिन औफ, जब मैं उसके चेहरे को देखा और पलट कर लौट रहा था तो तुम लोगों ने मुझसे क्यों नहीं पूछा कि मैं क्यों पलट गया। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने समझा कि ये कमबख्त, हमने समझा कि ये कमबख्त कुफर की हालत में मर गया, ये धोखेबाज और झूठा था, आपने उसके चेहरे को देखना गवारा नहीं किया और इसलिए आप पलट गए तो हम भी पलट गए। कहा नहीं, ऐसा नहीं हुआ। कहा ए अब्दुल्ला बिन मसूद, ये मेरा वो उम्मती है जो भूखा और प्यासा इस्लाम कबूल किया था और उस भूख और प्यास की हालत में अल्लाह के रास्ते में निकला और अल्लाह ने उसके मुकद्दर में मौत लिखी, वो मर गया। जब मैं करीब गया तो रब बड़ा हयादार है तुम्हारा और मेरा। अल्लाह अकबर, रब बड़ा हयादार है। जब मैं करीब गया वहां पर तो मैंने देखा कि आसमान से जन्नत से अल्लाह ने खिजा भिजाई है, फरिश्ते उसे खिलाते बैठे हैं। अल्लाह अकबर, वो अल्लाह के बंदे हैं। जो अल्लाह मरने के बाद भूखे को खिलाता है वो आपको और मुझे भूखा मारेगा। अरे तुम भूख से मर भी गए तो वो रिस्क तुम्हारे इंतजार में है जो रिस्क सिवाय मोमिन के कोई नहीं देख सकता। वो अल्लाह हमारा और आपका इंतजार कर रहा है, उस अल्लाह से इंशाल्लाह हमारी मुलाकात होने वाली है क़यामत के दिन। और उसके ऊपर कई तवील वाकयात हैं, मैं उस वाकये को बयान करना चाहता हूं जो असल सुनाना चाहता था आज के इस पूरे बयान में। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब कयामत वाकई होगी, तमाम इंसानों के फैसले हो जाएंगे, जितने जहन्नम में जाने वाले हैं जहन्नम में चले जाएंगे, जितने जन्नत में आने वाले हैं जन्नत में आ जाएंगे, जितनों को जन्नत में जाने से पहले जहन्नम की सजाएं हैं वो खत्म हो जाएंगी, उनको अल्लाह निकालकर जन्नत में ला लेगा इंशाल्लाह। जब जहन्नम के दरवाजे बंद, जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे, तमाम जन्नती कहां रहेंगे, कहां रहेंगे, जन्नत में रहेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह हमको उनमें कर दे। जब सब जन्नत में चले जाएंगे तो एक आवाज आएगी आसमान से, कहेगी या अहलल जन्ना। अल्लाह अकबर, ऐ अहले जन्ना, ऐ जन्नत वालों, ऐ जन्नत वाले मर्द और औरतों, या अहलुल जन्ना, तुम्हारा रब, तुम्हारा अल्लाह तुमसे अपॉइंटमेंट चाहता है। अल्लाह अकबर, जन्नती कहेंगे हमारा रब हमसे अपॉइंटमेंट चाहता है। क्या चाहता है वो हमसे, क्या चाहता है हमारा रब? कहा जाएगा कि तुम सब के सब उस वादी की तरफ आओ, तमाम जन्नतियों को एक बड़ी वादी में जमा किया जाएगा, इंतहाई बड़ी वादी में। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, जब मैं जन्नती तमाम कह रहा हूं उसमें तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम और रसूल आ गए,
तमाम सहाबा हर नबी के आ गए, तमाम शोहदा और सालेहीन आ गए, तमाम औलिया अल्लाह और बुजुर्गाने दीन आ गए, सब के सब जमा हो जाएंगे उस जगह पे। उसके बाद अल्लाह ताला की तरफ से एक नूर का चबूतरा बनेगा, उस पर रसूल जैसे ईमान वालों को कहा जाएगा, ये आपके शान में बिछाई गई कुर्सी है आप लोगों के लिए, आइए और इस पर बैठ जाइए, सबसे ऊंची जगह होगी। उसके बाद सोने का चबूतरा बनाया जाएगा, उसके बाद वाले ईमान वाले जो उसके मुस्तहक रहेंगे उस पर बिठाए जाएंगे। उसके बाद मोतियों का बनाया जाएगा, उसके ईमान वाले उसके मुस्तहक उस पर बिठाए जाएंगे। चांदी का बनाया जाएगा, फिर उसके मुस्तहक उस पर बिठा दिए जाएंगे। जो सबसे छोटी ईमान की कैफियत वाला रहेगा उसको मश्क का चबूतरा बना कर दिया जाएगा। अल्लाह अकबर, मश्क तो हमारी जिंदगी में हमने सुना कभी देखा ही नहीं, जिसको मुश्क कहते हैं असल में, मुश्क का चबूतरा बनाया जाएगा, इंतहाई खुशबूदार, उस पर सबसे छोटे दर्जे के जन्नती बिठा दिए जाएंगे। अब सब बैठे रहेंगे, आवाज आएगी, या अहलुल जन्ना, तुम्हारा रब तुमको कुछ देना चाहता है। अल्लाह अकबर, अहलुल जन्ना जन्नती कहेंगे कि हमारे रब ने हमको जहन्नम से बचा लिया, जन्नत में दाखिल कर दिया, हम और क्या देना चाहते। जब बंदे ये जवाब देंगे, जन्नती ये जवाब देंगे, आसमान पर अचानक एक नूर तारी होगा, सबकी नजरें ऊपर उठेगी, आवाज आएगी, अस्सलामु अलैकुम या इबादी, ऐ मेरे बंदो, अस्सलामु अलैकुम, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सलाम करेगा जन्नतियों को। जन्नती पलटाकर कहेंगे, ऐ अल्लाह, इसका हम क्या जवाब दें तुझे, कोई दूसरा मुझे सलाम करता तो मैं कहता ऐ अल्लाह उस पर भी सलामती हो, तू हमको सलाम कर रहा है मेरे रब, अल्लाहुम्मा अंता सलाम व मिनका सलाम व तबारक रब्बना व तआलैता या ज़िल जलाली व इकराम। ये जन्नतियों का जवाब होगा, अल्लाह सलामती तुझसे है, इस्लाम तुझसे है, तू तो ज़िल जलाल व इकराम है, हमारी औकात मेरे रब, तू हमको सलाम कर रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह कहेगा, या इबादी, ऐ मेरे बंदो, कहां है मेरे वो बंदे जो मेरी खातिर दुनिया में लोगों से झगड़ते और मेरी खातिर लोगों से मोहब्बत करते, कहां है मेरे वो बंदे आज। कहा जाएगा, यहां है अल्लाह। अल्लाह कहेगा, या इबादी, ऐ मेरे बंदो, मुझसे सवाल करो, आज मैं तुम्हें देने के लिए तैयार। बंदे कहेंगे, जन्नती कहेंगे, अल्लाह क्या क्या मांगे, हमारी औकात से ज्यादा मिल चुका है हमको। अल्लाह कहेगा, या इबादी, ऐ मेरे बंदो, सवाल करो, मैं देना चाहता हूं तुमको आज। बंदे फिर कहेंगे, अल्लाह क्या मांगे तुझसे, हमारी औकात, हमारी सोच खत्म हो चुकी है यहां आने के बाद, क्या मांगे तुझसे। अल्लाह तीसरी बार कहेगा, या इबादी, मेरे बंदो, मांगो, आज मैं तुम्हें देना चाहता हूं। जन्नतियों की तरफ से जवाब आएगा, अल्लाह अकबर, ऐ अल्लाह, हमको तूने जन्नत में हर नेमत अता फरमा दी, लेकिन रब हम अपने दिल से तड़पते हैं कि तेरे चेहरे को देखें, जिसने ये जन्नत बनाई, हमको बनाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह कहेगा, ऐ मेरे जन्नतियों, अल्लाह ने वादा किया है कि तुम जो मांगोगे देगा अल्लाह, आज तुम्हारे इस सवाल को भी अल्लाह कबूल करता है, तुम्हारी इस दुआ को कबूल करता है। अल्लाह अपने चेहरे के सामने के नूर के पर्दों को हटाएगा, अल्लाह के चेहरे का नूर, अल्लाह के नबी कहते हैं, जन्नतियों पर पड़ जाएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह अकबर, अरे अल्लाह की कसम, मेरे रसूल का जिस चीज को हाथ लग जाए उसे आग जहन्नम की नहीं जला सकती, रब का नूर हम पर पड़ेगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब ये हो जाएगा, एक एक जन्नती, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, क्या मंजर होगा ये, एक एक जन्नती के सामने अल्लाह आ जाएगा, और अल्लाह जाने अल्लाह कैसा आएगा, एक एक जन्नती के पास एक के बाद एक अल्लाह आता जाएगा अपने चेहरे को लेकर, कहेगा, ऐ मेरे बंदे, याद है तुझे, तू दुनिया में ये किया था, ये किया था, ये किया था, ये गुनाह किया, ये नाफरमानी किया, ये बगावत किया, ये बड़ी बड़ी बातें मेरे खिलाफ किया। जब ये सुनाना शुरू करेगा अल्लाह ताला,
तो अब जन्नतियों की कैफियत परेशानी में आ जाएगी, बोलेंगे या अल्लाह यहां तो कोई चीज छुपी नहीं है, मैं तो दिल में जो सोचा था वो भी बोल रहा है मेरा अल्लाह मेरे सामने। अल्लाह से कोई चीज छुप सकती? कोई चीज छुप सकती हमारे अल्लाह से? जब ये कहने लगेगा अल्लाह एक एक को, अल्लाह अकबर, सोचो जरा, मां की मोहब्बत को बच्चों के साथ रख के और ये रब की मोहब्बत है। फिर मां बच्चे को बोल रही है तू ये किया था ये किया था, बेटा बोल रहा है किया तो था मां, तू मेरी मां है माफ कर। रब से कहेगा बंदा है मेरे रब, बेशक ये कैसे मैं जुर्रत करूं कि तुझे आज यहां झुटलाऊं भी, मैंने किया क्या तूने मुझे माफ नहीं किया? मैं किया मेरे रब, अब तो हकीकत दूध का दूध पानी का पानी, ये किया क्या तूने मुझे माफ नहीं किया मेरे रब? अल्लाह कहेगा अगर तुझे माफ ना करता तो क्या जन्नत में आने देता? जा मेरे बंदे, जो चाहे तू यहां पर तेरी मर्जी का ले, अल्लाह का आज तेरे साथ वादा सच्चा हुआ। और तमाम जन्नतियों को एक के बाद एक सवाल, और उसके बाद सबको आजादी और हमेशा हमेशा की जन्नत इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको उस जन्नत में नूर के चबूतरे पर बैठने वाला बना दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। मैं इसी के साथ अपनी गुफ्तगू खत्म करते हुए अल्लामा इकबाल के एक शेर से खत्म करना चाहता हूं, गोया दो शेर से, अशार से। एक वो जो शकील भाई ने शुरू में आपको पढ़कर सुनाया, और दूसरा एक जो मैं चाहता हूं कि आप लोग यहां से मैसेज के तौर पर ले जाएं। अल्लामा इकबाल कहते हैं, सबक फिर पढ़, सबक फिर पढ़ सदाकत का, इसी सबक को पढ़कर उन्हें लकब मिला अबू बकर सिद्दीक, सबसे सच्चा। वो सच्चाई कहां से सीखी उन्होंने? सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, इंसाफ वाला सबक पढ़। वो इंसाफ उमर इब्ने खत्ताब ने कहां से सीखा? सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहादुरी, वो बहादुरी उनके पास कहां से आई? नहीं समझे? तीनों चीजें एक ही जगह जमा है। सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, काम लिया जाएगा तुझसे दुनिया की इमामत का। नहीं समझे? माशाल्लाह। और आखिरी जो शेर पढ़ के मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करना चाहता हूं, अल्लामा इकबाल का। अल्लामा इकबाल मुसलमानों से पूछ रहे हैं, भाई तुम्हारे पास इतना वक्त कैसे निकल गया कि तुम एग्जीबिशन को भी जाते हो, आईमैक्स को भी जाते हो, मूवीज भी देखते हो, घर में पार्टियां भी होती हैं, नाच गाना भी होता है, पार्कों में भी घूमते हो, ये वक्त मुसलमान तेरे पास निकला कहां से? वक्त फुर्सत है कहां? काम भी बाकी है, नूरे तौहीद का इत्माम भी बाकी है। अरे अल्लाह की तौहीद जमीन पर पूरी नहीं हुई जिसके जिम्मेदार तुम बनाए गए अल्लाह की तरफ से, बगैर वो पूरा हुए कि तेरे पास वक्त कैसे निकल गया? क्या तू उस अल्लाह से वो मुलाकात करना चाहता है कि नहीं करना चाहता है? तो फिर वक्त फुर्सत कहा है मेरे भाई आपके और मेरे पास? लग जाओ उस काम पे तौहीद के, तौहीद की जो अमानत हमारे सीनों में, इसको दूसरों तक पहुंचाने वाले बन जाओ। वाखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।